আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। ইন্নাল হামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু ওয়া نستাগফিরুহু ওয়া নুমিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আমালিনা মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লা লাহু ওয়া মান ইউদ্লিল ফালা হাদিয়া লাহু ওয়া আশহাদু আল লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়াহদাহু লা শারীকা লাহু ওয়া আশহাদু আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু আম্মা বাদ فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العزت کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا رب ہے اور اسی طرح اس کے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام۔ حمد و ثنا کے بعد میرے بھائیوں اور میری ماں بہنوں، آج ہم لوگ سیرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس عنوان کے تحت کچھ باتیں انشاءاللہ سننے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں حق بات بولنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ پچھلے دو اتوار سے ہم لوگ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے تعلق سے کچھ اہم باتیں سنے تھے، آج انشاءاللہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے تعلق سے کچھ باتیں سنیں گے۔ اور جو ہم زندگی سن رہے ہیں ابھی ہمارے صحابہ کی، اب یہاں سے آپ کو ایک تاریخ بھی میں سنا رہا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کیا ہوا، کیسے کیسے مرحلے آئے، پھر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں کیا کیا ہوا، اس کے بعد پھر ابھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں وہ کیا کیا چیزیں، یعنی ہماری تاریخ بھی ہم کو اس کے ذریعے سے کیا ہے معلوم ہوتی ہے اگر آپ غور سے سنیں گے تو، ایک کے بعد ایک۔ پھر انشاءاللہ اس کے بعد عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے بعد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیسے کیسے صحابہ کی زندگیاں گزری، کیسے کیسے اسلامی تاریخ مسلمانوں کے ساتھ، پھر وہ کیا کیا دین کے اندر خرابیاں کیسے کیسے بڑھتی گئی، یہ سب چیزیں انشاءاللہ آپ کو اس کے ذریعے سے معلوم ہوں گی، اسلامی تاریخ بھی آپ کو معلوم ہوگی۔ صرف میں صحابہ کی فضیلتیں، صرف اچھے اعمال بیان کرنے کے لیے ہی یہاں پر زندگی نہیں لیا صحابہ کی، اس کے ذریعے سے ہم کو یہ نالج بھی حاصل ہو کہ ہماری تاریخ کیسے گزری، کیسے کیسے اسلام بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کیسے پھیلا، کیا کیا مرحلے آئے، یہ سب چیزیں بھی ہم کو اس کے ذریعے سے انشاءاللہ سیکھنے کو ملے گا۔ تو بہرحال ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال تک ہم لوگ پچھلے اتوار کو ہم لوگوں نے بات کو سمجھا تھا۔ اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت بھی کیسے شروع ہوئی، ان کو کیسے چن لیا گیا، یہ بھی میں نے بتایا تھا۔ تو بہرحال عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ہم بات شروع کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کے 13 سال کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے 13 سال بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے۔ عمر میں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے 13 سال چھوٹے ہیں، کون؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ۔ غور سے سننا، بڑی اہم باتیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ بھی خاندان قریش سے ہی تعلق رکھتے تھے، اونچا قد تھا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، ایسے اونچے قد والے تھے کہ کبھی اگر کسی قافلے میں چلتے، صحابہ کے ساتھ اگر چلتے ہوئے جاتے تو ایسا لگتا تھا کہ یہ اکیلے کسی سواری پہ بیٹھے ہوں، اس طرح اونچے تھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ لیکن اسلام قبول کرنے سے پہلے مسلمانوں کو بہت زیادہ تکلیف بھی دیتے تھے، گورے رنگ کے تھے اور قوت والے تھے، ٹھیک ہے۔ لیکن اسلام قبول کرنے سے پہلے جو بھی اسلام قبول کرے مسلمان، ان کو بہت زیادہ ستاتے تھے، تکلیف دیتے تھے، اسلام کے خلاف تھے، مسلمانوں کے دشمن تھے پہلے۔ لیکن سب سے پہلے ایمان کی کرن جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں پھوٹی، یعنی اسلام کے تعلق سے نرمی کب آئی، وہ اسلام کی طرف کیسے کب متوجہ ہوئے، عام طور پر جو واقعہ سنایا جاتا
कि वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की नीयत से निकले थे, रास्ते में उनकी उनके बहन अभी मिले, उनके बहन के बारे में मालूम हुआ वो भी इस्लाम कबूल कर चुकी थी, गुस्से से गए उनको मारे, ये सब जो वाकया बताया जाता है इस वाकये में इख्तिलाफ है उलमा का, ये सही वाकया नहीं है। इस वाकये के ज़रिए से इस्लाम कबूल करे उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इस तरह जो बताया जाता है ये वाकया सही नहीं है। लेकिन असल में इस्लाम के ताल्लुक़ से मोहब्बत कैसे पैदा हुई? अब मुसलमानों को हर जगह सताया जा रहा है, मुसलमानों के ऊपर जुल्म होता जा रहा है। मक्का में उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुद सताते थे। अब इनका जुल्म देखते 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 एक दिन क्या है, उनका दिल भी नरम पड़ा। उसके बाद ऐसा हुआ कि वो उम्मे अब्दुल्ला बिनते हंतम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जो कि इस्लाम कबूल कर चुकी थी, औरत थी, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा जुल्म करते थे ये खुद उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, बहुत ज़्यादा उनको तकलीफ़ देते थे, मारते थे। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि जब ये लोग, आप तारीख याद रखना, अगर सीरत पूरी याद रखेंगे तो आपको बड़ी अच्छी तरह बातें समझ में आती हैं। आज सीरत हमारे नबी और हमारे सहाबा की ज़िंदगियां नहीं मालूम होने की वजह से आज हम मुसलमानों में जो भी खराबियां हैं, ये असल वजह हमारे नबी की ज़िंदगी हमको नहीं मालूम, हमारे सहाबा की क़ुरबानियाँ हमको नहीं मालूम, जिसकी वजह से हम अरे करे तो भी चलता, नहीं करे तो भी चलता, इस्लाम पे अमल करे तो भी चलता, नहीं करे तो भी चलता, इस तरह जो हो रहा है असल में हमको हमारे सहाबा की कुर्बानियाँ नहीं मालूम है। हमारे सहाबा जितने भी मक्का में इस्लाम कबूल कर चुके थे, अब उनके ऊपर जो भी जुल्म हो रहा था, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले जो हिजरत करने का हुक्म दिए, यानी तुम मक्का छोड़ो, मक्का छोड़ के अपना ईमान बचाने के लिए आप किसी और जगह हिजरत करो, वो सबसे पहले इजाज़त दिए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन सी जगह थी? हबशा। मदीना तो 13 साल के बाद हुक्म हुआ, मक्का में 13 साल रहने के बाद जुल्म सहते हुए, सबर करते हुए 13 साल जिंदगी गुजारे, उसके बाद हुआ मदीना की तरफ हिजरत। लेकिन मक्का में नबी को नबुवत मिलने के 5 या 6 साल के बाद जो सबसे पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत का हुक्म दिए कि आप फलां जगह जाओ, वो है हबशा। हबशा एक इलाका था जहां ईसाई हुक्मरान था, लेकिन वो इंसाफ पसंद था, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि आप जा सकते हो तो वहां पर चले जाओ, क्योंकि यहां के लोग बहुत ज्यादा जुल्म कर रहे हैं। तो अब ये जो उम्मे अब्दुल्ला बिनते हंतम एक औरत है रजी अल्लाह अन्हा, ये इस्लाम कबूल कर चुकी थी, अब इन्होंने भी तय किया कि अब हम यहां पर रहेंगे तो हमारे ऊपर बहुत ज्यादा जुल्म हो रहा है, हम मक्का छोड़ेंगे और हबशा के लिए चले जाएंगे। जैसे ही वो तैयारियां कर रही है, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मालूम हुआ कि ये लोग अभी मक्का छोड़ने वाले हैं, एक दिन मिले और कहा कि आए उम्मे अब्दुल्ला बिनते हंतम, इनका नाम था, कि तुम कहाँ का सफ़र कर रहे हो, कहाँ जाने का इरादा है? तो उन्होंने कहा कि आप लोग यहाँ हमें रहने नहीं देते, हमारे ऊपर ये जो जुल्म हो रहा है, इसलिए हम लोग ये मक्का शहर छोड़ने वाले हैं और हबशा की तरफ जाने वाले हैं। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ुबान से जो अल्फाज निकले वो क्या थे कि अल्लाह आपके लिए रास्ता आसान कर दे, ठीक है चले जाओ, अल्लाह आपकी मदद करे, अल्लाह आपका रास्ता आसान करे, इस तरह के अल्फाज उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ुबान से निकले। तो वो औरत, ये जो सहाबिया हैं, परेशान हो गई, हैरान हो गई, ये उमर है जो इस्लाम के दुश्मन और मुसलमानों के दुश्मन बने और इतना ज़्यादा मुसलमानों को सता रहे हैं, आज ये कह रहे हैं कि अल्लाह आपका साथ दें, अल्लाह आपकी मदद करे, इस तरह की दुआ देना, यह हैरानगी की बात थी, बहुत ज़्यादा उनके लिए हैरानी वाली बात थी। और फौरन अपने शोहर के पास जाती हैं और कहती हैं कि देखो जी, आज उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ुबान से ऐसे अल्फाज निकले और मुझे उम्मीद है, यानी मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम कबूल करते होंगे। सुनना गौर से, क्या बोले ये अल्फाज सुन के, हालांकि अगर दुश्मन होता तो क्या करता, रोकता, प्लानिंग करता, रुकावट डालता और ज्यादा जुल्म करता, लेकिन ऐसा नहीं, दुआ दे रहे, ठीक है अल्लाह आपके लिए रास्ता आसान करे। तो उनके दिल में ख्याल आया शायद ये इस्लाम कबूल करेंगे, इसलिए शोहर के पास जाके बोलती है मुझे ऐसा लग रहा कि इस्लाम कबूल करेंगे। उनके शोहर ने कहा उमर का गधा इस्लाम कबूल कर सकता है, लेकिन उमर कहाँ इस्लाम कबूल करेगा,
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कि उनका गधा इस्लाम, यानी उनके अल्फाज ऐसे थे कि उनके गधे को ईमान की शायद तौफीक हो सकती, वो इस्लाम कबूल कर सकते, लेकिन ये जो उमर है इतने कट्टर दुश्मन है कि ये इस्लाम कबूल करेंगे, किसी की सोच में भी नहीं आती थी बात, कोई सोचते भी नहीं थे कि ये भी कभी मुसलमान बनेंगे, इसलिए कहा कि उनका गधा इस्लाम कबूल कर सकता लेकिन वो इस्लाम कबूल नहीं करेंगे। लेकिन उसी वक्त से उनके दिल में क्या है, इस्लाम के ताल्लुक से मोहब्बत पैदा हो रही थी, ये जो जुल्म देख रहे थे औरतों पर, मर्दों पर जो जुल्म हो रहा था, थोड़ा थोड़ा दिल नरम पड़ गया और इस्लाम के ताल्लुक से क्या है, मोहब्बत पैदा हो गई उमर रज़ी अल्लाह ताला उनके दिल में। तो एक दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ भी कर रहे थे अल्लाह ताला से, अय अल्लाह अबू जहल और उमर के जरिए से इस्लाम को तो इज्जत और कुव्वत अता फरमा, तिर्मिज़ी की रिवायत के मुताबिक। तो बहरहाल अब क्या हुआ, सुनिए गौर से। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ भी करे, अल्लाह ताला इस दुआ को कबूल भी कर लिए। तो उसके बाद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक दिन आए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं भी इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ, तो इसलिए मुझे भी क्या है, इस्लाम कबूल करना है। आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कलमा पढ़े, मुसलमान बन गए। अब जैसे ही उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम कबूल करे, कब, सुनिए अब ये तारीख हमको याद रखना है, असल में ये डेट, ये जो तारीख है ना, अगर ये याद रखेंगे एक एक करके, हमारे लिए बहुत सारी नसीहतें हैं इसके अंदर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुवत कौन सी उम्र में मिली, 40 बरस की, राइट, ठीक है। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में कितने छोटे हैं, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 13 साल छोटे हैं। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही इस्लाम की दावत दिए 40 साल की उम्र में, सबसे पहले मर्दों में, आजाद मर्दों में इस्लाम कबूल करने वाले कौन थे, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला, हम सुने पिछले हफ्ते, ठीक है। तो औरतों में कौन सबसे पहले इस्लाम कबूल करे, खदीजा रज़ी अल्लाह ताला, माशाल्लाह। बच्चों में कौन इस्लाम कबूल करे, अली रज़ी अल्लाह ताला। गुलामों में ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला, ठीक है। अब उमर रज़ी अल्लाह ताला कौन से साल में इस्लाम कबूल करे मालूम है आपको, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही कलमे की दावत दिए, तौहीद की दावत दिए, नबुवत मिली, 6 साल के बाद उमर रज़ी अल्लाह ताला ने इस्लाम कबूल करे, 6 साल बाद, मतलब 6 साल तक इस्लाम के खिलाफ थे उमर रज़ी अल्लाह ताला, मुसलमानों के खिलाफ थे, मुसलमानों को सताते थे, मुसलमानों के खिलाफ इनके क्या है, इनके ऊपर जुल्म करते थे। तो अब सोचिए, यहाँ असल में मैं आपको जो ये 6 साल 2 साल ये सब चीज़ें क्यों गिनवाया, यहाँ पर हमारे लिए एक नसीहत वो ये है, सहाबा में सबसे अफजल, जिनका नंबर सबसे पहले आता है, वो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला, खुलफाए राशिदीन में भी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला सबसे पहले। उसके बाद दूसरे नंबर पे कौन आ रहे, उमर रज़ी अल्लाह ताला का मुकाम मर्तबा है, लेकिन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला के इस्लाम कबूल करने के 6 साल तक इनको इस्लाम कबूल करने की तौफीक नहीं हुई, हालांकि ये भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुन रहे थे, ये भी बातें सुन रहे थे तौहीद की, ये भी दावत को सुन रहे थे, लेकिन 6 साल तक इस्लाम कबूल नहीं करे। मतलब हिदायत देने वाला कौन, अल्लाह, हमारा काम सिर्फ बोलना है। हालांकि कई सहाबा इस्लाम कबूल कर चुके इनसे पहले, लेकिन 6 साल तक इनको तौफीक नहीं हुई। तो हमको भी क्या करना है, आज हम भी बोलते ना, नहीं जी हम बहुत समझाए, हमारे घर वालों को समझाए, हमारे पड़ोसियों को समझाए, रिश्तेदारों को समझाए, उन्होंने मान रहे ही नहीं बात, अब हम क्या करना। इसमें बहुत सारी औरतें भी जो मुझे कॉल करती हैं, मुझे मैसेज करती हैं, जो घरेलू मसाइल को लेकर जज्बात में आके वो फैसले लेती हैं, उनके लिए भी बड़ी नसीहत है कि नहीं जी मेरे शोहर सुधरते नहीं, मेरे शोहर नमाज नहीं पढ़ते, मेरे शोहर फलां है बोल के जज्बात में आके फौरन क्या कर लेती है, कई औरतें तलाक ले लेती हैं, खुला ले लेती हैं। हिदायत देने वाला अल्लाह है, उमर जैसे सहाबी को 6 साल तक इस्लाम की तौफीक नहीं हुई, तो हमारे आज के जो मुसलमान हैं उनको भी हिदायत की तौफीक अल्लाह देने वाला है। पता नहीं आज कबूल नहीं करेंगे लेकिन कल वो भी इस्लाम के करीब आएंगे, आज नहीं सुधरे लेकिन कल सुधरेंगे। सब्र कीजिए, उन पर मेहनत कीजिए, उनको समझाइए अच्छे अंदाज से, अच्छे अखलाक से। हमारा काम सिर्फ बताना है, हिदायत देना अल्लाह का काम है। तो इसलिए नए भाई हम समझा दिए, एक बार बोले, दो बार बोले, उन्होंने नहीं सुधर रहे, अब उनके साथ रिश्ता खत्म, ताल्लुकात खत्म, उनके साथ दुश्मनी, ऐसा नहीं करना है हमको, ठीक है। तो बहरहाल अच्छा, एक चाचा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के,
जो गज़वे उहद में इनकी शहादत हुई और वो शहीदों के सरदार है, हमजा माशाल्लाह। कौन है जी? हमजा रजी अल्लाह तआला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो ये भी जो हमजा रजी अल्लाह तआला अनु है, इनों भी इस्लाम कब कबूल करे मालूम है? सिर्फ उमर रजी अल्लाह तआला अनु के 3 दिन पहले इस्लाम कबूल करे। अल्लाह के रसूल के सगे चाचा है, सगे चाचा हमजा रजी अल्लाह तआला, लेकिन इनको भी इस्लाम कबूल करने के लिए 6 साल लगे। अच्छा, ये हमजा रजी अल्लाह तआला अनु का इस्लाम कबूल करने का भी वाकया थोड़ा सा सुना दे तो मैं आपको याद रखिए। एक मरतबा क्या हुआ, अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम सिर्फ दावत देना लोगों को समझाना ही था। एक मरतबा कुछ मक्के के मुशरिक दुश्मन मिले, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या है, सताने लगे, मारने की कोशिश करे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या है, जब ये तकलीफ हुई, अब क्योंकि भतीजे है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमजा रजी अल्लाह तआला को मालूम हुआ, अच्छा मेरे भतीजे के ऊपर हाथ उठाने की ये लोग हिम्मत करे, कोशिश करे, गुस्से में आए, गए जिसने भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया था, गए उसको भी पत्थर लेके मारे और आके खुशी से बोले कि देखो भतीजे, तुम्हारा बदला मैं ले लिया, तुम्हारा बदला ले लिया, तुमको जो सताए थे ना उसको भी मैं मार के आया, मालूम है, बोल के खुशी से बोले। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थोड़ी भी इस बात से खुशी नहीं हुई, जरा भी खुश नहीं हुई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए भी नहीं। हालांकि अगर हमारा कोई बदला लिया बोले तो हमको खुश होना है ना किसी भी मामले में, अरे मेरा बदला ले लिया देखो, है कि नहीं, ऐसा होता ना। बहुत सारे लोग क्या है, घरों में भी ऐसा समझते हैं ना कि अगर कोई एक दूसरे के ऊपर जुल्म करे, खाली बच्चा भी सता लिया तो क्या है, खुश होते हैं, हाँ हमारा बदला ले लिया, देखो पोतरा हमारा बदला ले लिया, नवासा हमारा बदला ले लिया, ऐसा नहीं। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो खुश होना था वहाँ पर, लेकिन कुछ भी खुशी नहीं हुई। तो पलटा के पूछे, क्या हुआ भतीजे, मेरे अमल से तुम खुश नहीं हुए, मैं उनको मार के आया तुमको खुशी नहीं हुई? तो अल्लाह के रसूल बोले, अच्छा अच्छा, मुझे उस वक्त खुशी होती है जब तुम कलमा पढ़ के एक अल्लाह की इबादत करने वाले बन जाते, तब मेरे दिल को खुशी होगी, लेकिन तुम इस तरह बदला लेने से मुझे कोई खुशी नहीं। फौरन सोच में पड़ गए और हमजा रजी अल्लाह तआला ने कहा कि भतीजे, तुम खुश नहीं है, मेरे कलमा पढ़ने से, मेरे इस्लाम कबूल करने से ही तुमको खुशी होती, तो चलो हाथ आगे बढ़ाओ, मैं अभी इस्लाम कबूल करता हूँ, कलमा पढ़ता हूँ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कलमा पढ़े, और हमजा रजी अल्लाह तआला ने भी इस्लाम कबूल कर लिए, मुसलमान बन गए। अब इनके 3 दिन बाद ही उमर रजी अल्लाह तआला ने भी इस्लाम कबूल कर लिए। अब ये 2 ऐसे शख्सियतें थे मक्के के मुशरिकों के लिए बहुत बड़ी परेशानी थी कि ये ऐसे मशहूर लोग और ताकतवर लोग, ये लोग इस्लाम कबूल कर लिए, हमजा और उमर रजी अल्लाह तआला ने। तो अब क्या हुआ, अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला ने कहते हैं, हम लोग अल्लाह की इबादत उस वक़्त तक खुलकर नहीं कर सके जब तक उमर रजी अल्लाह तआला ने इस्लाम कबूल करे, खुल के इस्लाम कबूल नहीं कर सके, यानी खुल के अल्लाह की इबादत नहीं कर सकते थे मुसलमान, डर डर के छुप छुप के इबादत करते थे अल्लाह ताला की। लेकिन जैसे इस्लाम कबूल करे उमर रजी अल्लाह तआला ने, मुसलमानों को एक क़ुव्वत आई, और जब उमर रजी अल्लाह तआला ने इस्लाम कबूल करे थे, 6 साल के बाद का वाकया है, सिर्फ 39 मुसलमान थे, सिर्फ 39। सुनो, इतने दिन की मेहनत, सिर्फ 39 से 50 के दरमियान में क्या है, 40 और 50 के दरमियान मुसलमान थे उस वक्त उमर रजी अल्लाह तआला ने इस्लाम कबूल करे। अब क्या है, उमर रजी अल्लाह तआला ने जैसे ही इस्लाम कबूल करे और पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, क्या है अल्लाह के रसूल, क्या हम हक पर नहीं है? बोले हाँ हम तो हक पर है। तो क्या हमारी ज़िंदगी और हमारी मौत हक पर नहीं है? बोले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ हक पर ही है, हमारी ज़िंदगी भी हमारी मौत भी, यानी हम मर भी जाएंगे तो हक पर है, हम जिंदा भी रहेंगे तो हक पर है। तो फिर छुप कर रहने का क्या फायदा, क्या मतलब, अल्लाह के रसूल अब छुप कर रहने की जरूरत नहीं है, ये कहकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बातें बोलने के बाद उमर रजी अल्लाह तआला ने मुशरिकीन से लड़के खाने काबा में नमाज पढ़ने का रास्ता आसान करें उमर रजी अल्लाह तआला। बहादुर थे, पहलवान थे उमर रजी अल्लाह तआला, मुशरिकीन से लड़के बोले कि नहीं, अभी हम छुप छुप के नहीं बल्कि बाकायदा खाने काबा में खुल के हम इबादत करेंगे, चलो बोल के लेकर गए। ये है उमर रजी अल्लाह तआला, हिम्मत वाले थे। तो बहरहाल एलानिया, उमर रजी अल्लाह तआला की हिम्मत भी कैसी थी, ये एलानिया हिजरत करे, मतलब जब हिजरत करने का भी वक्त आया ना, मक्का छोड़ के मदीना जाने का, गले में तलवार लटका के, कंधे पे तीर और कमान लटका के खाने काबा के अंदर जाके ऐलान करे उमर रजी अल्लाह तआला। दूसरे साहबा
छुप छुप के, कई सहाबा छुप छुप के जान बचा के, क्योंकि मुशरिक थे पीछे, कब कौन कत्ल कर देता नहीं मालूम था। लेकिन उमर रजी अल्लाह तआला ये कैसे थे कि हाथ में तलवार, कंधे पे तीर और कमान रख के खाने काबा में जाके ऐलान कर रहे थे, क्या बल्कि हाय कोई जो अपनी बीवी को बेवा बनाने के लिए तैयार, हाय कोई जो उसके बच्चों को यतीम बनाने के लिए तैयार, हाय कोई जिसका जिसकी माँ उसके बेटे को गुम पाए, मेरा रास्ता रोकने की हिम्मत है तो आओ रोको मुझे, बोल के बोले। और जैसे इस्लाम कबूल करे फौरन अपने मामू के घर जाते, वो इस्लाम के दुश्मन था, जाके ऐलान करते सब रिश्तेदारों के घर को, मक्के के मुशरिकों के घर को जाके, देखो मैं एक अल्लाह को रब मान लिया और मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं नबी मान लिया, है कोई हिम्मत मुझे रोकने की किसी के पास, आओ बोल के बोले। ये उमर रजी अल्लाह तआला की इतनी क्या है हिम्मत और बहादुर थे। तो भाई रियाल उमर रजी अल्लाह तआला के ताल्लुक से कुछ फजाइल भी बताता हूँ, सुन लीजिए। कैसे फजाइल? अभी ये जो हम अजान के कलिमात सुन रहे हैं ना, उमर रजी अल्लाह तआला इस्लाम कबूल करने से पहले ये अजान नहीं थी। एक मरतबा ऐसा हुआ कि उमर रजी अल्लाह और सहाबा से मशवरा करने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब पूरे सहाबा को एक जगह जमा करना है, नमाज पढ़ना है, कैसे करेंगे, कैसे बुलाएंगे लोगों को। तो अब सहाबा मशवरा दे रहे थे, एक सहाबी बोल रहे थे कि आग लगा दो, वो आग की रोशनी को देख के लोग जमा होंगे। कोई बोल रहे थे कि नहीं कोई आवाज़ बजा दो, कोई ढोल बजाएंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, अलग अलग मशवरे आए। लेकिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु आए, आकर कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ख्वाब आया रात को। सुनो क्या बोल रहे, मुझे ख्वाब आया और अल्लाह ताला ने मुझे ये अजान का तरीक़ा, ये कलिमात सुना दिया कि हम में से कोई एक आदमी नमाज के वक़्त खड़े हो और अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये जो भी अजान के कलिमात है, ये कलिमात के ज़रिए से हम लोगों को नमाज के लिए बुलाए। जैसे ही उमर रजी अल्लाह तआला ने ये बात बोले, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ आए उमर तुमने सच कहा, पिछली उम्मतों में भी कुछ लोग ऐसे होते थे, अल्लाह ताला इनके दिलों में सच्ची बातें डाल देता था और वो जो भी जुबान से निकाल देते थे बात, वो बात सच्ची होती थी, सच होती थी। और इस उम्मत में अगर कोई ऐसा शख्स है जिसके दिल में अल्लाह ताला सच्ची बातें डाल देता, वो है उमर। तो वहीं से शुरू हुआ यह अजान भी, अजान के कलिमात अल्लाह ताला उमर रजी अल्लाह ताला को ख्वाब के जरिए से बताए, वहीं से फिर ये अजान देना शुरू हुआ। ये उमर रजी अल्लाह ताला है। फिर इसी तरह उमर रजी अल्लाह ताला के ताल्लुक से अगर हम लोग उनके फजाइल देखेंगे, तो पहले मुसलमान नमाज जो पढ़ते थे किस तरफ रुक करके नमाज पढ़ते थे? आज हम जो सब लोग एक ही तरफ रुक करके नमाज पढ़ रहे, वो किधर? अभी अभी हम लोग किधर पढ़ रहे? काबा की तरफ, है ना, मक्का की तरफ। लेकिन इससे पहले जो मुसलमान यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा भी पहले जो रुख करते थे किधर? मस्जिद अक्सा की तरफ, फलस्तीन की तरफ, उधर रुख करके नमाज पढ़ते थे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मरतबा उमर रजी अल्लाह तआला आए और कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ही बेहतर होता अगर हम मुकाम इब्राहिम को मुसल्ला बनाते, यानी खाने काबा जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया, अगर उस तरफ रुक करके नमाज पढ़ते तो कितना अच्छा होता। बस उमर रजी अल्लाह तआला का मशवरा था और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे। एक मरतबा अल्लाह ताला ने आसमान से जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा ये आयतें देकर, सूरह बकरा की आयत नंबर 125। इसका मफहूम ये है कि आप खाने काबा की तरफ रुख करके नमाज पढ़िए। तो फौरन नमाज की ही हालत में पूरी जमात, पूरी जमात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर रुख करे थे, फौरन इधर मुड़ गए, फिर जितने सहाबा थे सब के सब इस तरफ रुख करके, फिर वहीं से क्या है हम लोग, यही तरीक़ा है कि हम लोग खाने काबा की तरफ रुख करके हम नमाज पढ़ते हैं। ये भी उमर रजी अल्लाह तआला की ख्वाहिश पर हुआ। फिर इसी तरह और देखिए, उमर रजी अल्लाह तआला ने अल्लाह ताला से एक मरतबा इल्तिजा की, दुआ की शराब के ताल्लुक से। कई सहाबा शराब पढ़ के नमाज, शराब पी के नमाज पढ़ते थे, शराब के ताल्लुक से हुक्म नहीं आया था अभी, शराब पी के नमाज पढ़ते थे सहाबा। तो उमर रजी अल्लाह तआला ने एक मरतबा दुआ करे अल्लाह ताला से, ऐ अल्लाह शराब के बारे में अगर अल्लाह ताला कोई हुक्म नाजिल कर देता तो अच्छा था। तो फौरन सूरह माईदा
आयत नंबर 90 और 91 अल्लाह ताला आसमान से भेज दिया कि शराब आज के बाद हराम है, शराब कोई नहीं पी सकता, शराब के लिए अल्लाह ताला ने हुक्म नाजिल किया। ये भी उमर रजी अल्लाह ताला की ख्वाहिश के मुताबिक हुआ। फिर इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उमर रजी अल्लाह ताला ने एक मरतबा कहने लगे, अल्लाह के रसूल क्या ही बेहतर होता आपकी बीवियों को अगर पर्दा कराते। पर्दे के ताल्लुक से भी आयत नाजिल नहीं हुई थी, मुसलमान औरतों पर पहले पर्दा नहीं था। उमर रजी अल्लाह ताला की ख्वाहिश थी, जैसे ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मशवरा करते, अल्लाह ताला फिर आसमान से जिब्राइल अलैहि सलाम को नाज़िल भेज देता। ये आयतें देकर सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 32 और 33 दो आयतें लेकर जिब्राइल अलैहि सलाम आते, जिसमें अल्लाह ताला का हुक्म है कि मोमिना, सबसे पहले तो नबी की बीवियों को ये हुक्म है कि आए नबी की बीवियों तुम अपने घरों में रहो, और पर्दे के ताल्लुक से जो भी अहकाम है आप अगर ये आयतें निकाल कर देखेंगे तो आपको समझ में आता है। तो बहरियाल ये उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु। फिर इसी तरह उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की अगर फजीलतें देखेंगे हम, तो बहुत सारी फजीलतें ऐसे हैं। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को गुस्सा भी आता था, गुस्से वाले भी थे, जैसा कि हम सुनते हैं आमतौर पर गुस्से वाले ही है, लेकिन वो कितने नरम दिल है वो भी इंशाल्लाह मैं आज आप लोगों के सामने बताऊँगा। तो बहरियाल एक मरतबा मुनाफिकों का सरदार अब्दुल्लाह इब्ने उबई, जिसका इंतकाल हुआ था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी जनाजे की नमाज़ पढ़ाने के लिए तैयार हो गए। उमर रजी अल्लाह तआला ने कहा कि अल्लाह के रसूल आप उसकी जनाजे की नमाज़ मत पढ़ाइए, ये तो मुनाफिक है, इस्लाम का दुश्मन है ये। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं नहीं आए उमर, मैं इसकी जनाजे की नमाज़ पढ़ाऊँगा, अगर 70 से ज़्यादा मरतबा भी इसके लिए बख्शिश की दुआ करना पड़े तो मैं करूँगा, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरम दिल थे, अल्लाह ताला इसे माफ़ कर दे, यही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी। लेकिन जैसे ही नमाज तो पढ़ा दिए, उसके बाद अल्लाह ताला सूरह तौबा की आयत नंबर 84 उतार दिया और कहा कि आए नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारे लिए और सब मुसलमानों के लिए ये जायज़ नहीं है कि कोई अगर शिर्क की हालत में मौत होती है किसी की, उसके लिए दुआए मग़फ़िरत नहीं करना। मुशरिक के लिए, मुनाफिक के लिए मतलब दुआए मग़फ़िरत जनाजे की नमाज नहीं पढ़ सकते, अल्लाह ताला ने ये भी उमर रजी अल्लाह ताला की ख्वाहिश थी, अल्लाह ताला इसको भी आयत बना के नाजिल कर दिया। तो बहरियाल ये इतने ज़्यादा बहादुर कौन, उमर रजी अल्लाह ताला, उनके ताल्लुक से अगर हम फजाइल देखेंगे तो बहुत सारी है। एक ये भी सुन लो क्या है, सही बुखारी की रिवायत के मुताबिक एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे उमर रजी अल्लाह तआला, अल्लाह के रसूल मुझे मेरी जान के अलावा हर चीज़ से सबसे ज़्यादा मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, यानी मुझे इतनी मोहब्बत है आपसे कि सिर्फ मुझे मेरी जान से मोहब्बत है, पहले मेरी जान से, उसके बाद मेरी बीवी बच्चे घर दौलत ये सब चीज़ों से बढ़कर मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो फिर तू मोमिन नहीं आए उमर, तू अभी तक मोमिन नहीं बना। उमर रज़ी अल्लाह तआला हैरान परेशान हो गए, अल्लाह के रसूल ऐसा क्यों? उसके बाद कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अब मेरी जान से भी बढ़कर मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, यानी एक मुसलमान को उसकी जान, उसकी माल, उसकी औलाद, हर चीज़ से बढ़कर नबी से मोहब्बत ना हो वो आदमी मुसलमान हो ही नहीं सकता। मोहब्बत सिर्फ अंगूठे चूमने का नाम नहीं होता, मोहब्बत सिर्फ झंडे लगाने का नाम नहीं होता, मोहब्बत सिर्फ नारे लगाने का नाम नहीं होता। मोहब्बत क्या है, इस हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसके नज़दीक चाहे वो मुसलमान मर्द हो या औरत हो, अल्लाह की मोहब्बत सबसे ज़्यादा होना, उसके बाद अल्लाह के रसूल की मोहब्बत होना। कैसे होना अल्लाह के रसूल से मोहब्बत? मेरे बेटे, अगर औरत है तो उसके शोहर, मर्द है तो उसकी बीवी, उसके औलाद, उसका माल, उसके भाई बहन, सबसे ज़्यादा जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं है तो वैसा आदमी मुसलमान नहीं हो सकता। फिर इसी तरह एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तिर्मिज़ी की रिवायत, मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो वो उमर होता। कितनी बड़ी फजीलत, क्या अल्लाह के रसूल के बाद कोई नबी हो सकता? नबी आने वाले हैं, कोई नबी नहीं आने वाले, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इतना बड़ा मर्तबा है उमर रज़ी अल्लाह तआला का, मेरे बाद अल्लाह किसी को अगर नबी बनाना होता तो वो उमर को बनाता। फिर इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक वाकया भी हुआ। क्या एक मरतबा उमर रज़ी अल्लाह तआला घर में आए, किसके? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और इजाज़त लिए बाहर से।
ये भी याद रखो, इस्लामी तरीक़ा है, किसी के घर में बग़ैर इजाज़त के हम नहीं जा सकते। जब तक कि हम दरवाज़े के पास ठहर के सलाम करें, वो जवाब दें और हम अंदर आने की इजाज़त मांगे, वो अगर इजाज़त दिए तो जाना, वरना नहीं। हम ये इस्लामी तरीके को भूल गए। हमारे पास मजाक समझा जाता कि नहीं, सबसे पहले बग़ैर इजाज़त के किसी के भी घर में घुस जाना, किसी के भी कमरे में घुस जाना, या जाके अचानक डरा देना उनको, है ना, ये हंसी मजाक समझा जाता है। ऐसा नहीं है। उमर रज़ी अल्लाह तआला गए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के पास, आवाज़ दिए, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अंदर आना चाहता हूँ, क्या इजाज़त है? जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के पास ये पहुँचे, अंदर से आवाज़ें ऊँची ऊँची आवाज़ में आ रही थी, किसकी? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों की आवाज़, ऊँची आवाज़ से बातें कर रहे थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। अब जैसे ही उमर रज़ी अल्लाह तआला की आवाज़ सुने, अल्लाह के रसूल की जितनी भी उस वक़्त वहाँ पर बीवियाँ थी, सब के सब अंदर चले गए, सब के सब अंदर भाग गई। अब अल्लाह के रसूल बोले, हाँ ठीक है उमर, अंदर आओ। जैसे ही अंदर गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस रहे थे, मुस्कुरा रहे थे उमर रज़ी अल्लाह तआला को देख कर। उमर रज़ी अल्लाह तआला ने पूछे, अल्लाह के रसूल क्यों मुस्कुरा रहे आप, वजह क्या है? मैं तो इजाज़त लिया, अंदर आया, और मुस्कुराने की वजह क्या है? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अरे उमर, अभी तुम्हारे आने से पहले पहले मेरी बीवियाँ मेरे साथ बैठ की थी और ऊंची आवाज़ में ये जो आवाज़ें सुन रहे थे, लेकिन जैसे ही तुम्हारी आवाज़ सुनी, सबके सब खामोश हो गए और अंदर चले गए। ये बोलते ही उमर रज़ी अल्लाह तआला ने बोलने लगे उनकी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों की तरफ, अपनी जान, मतलब गुस्से से बोल रहे थे उमर रज़ी अल्लाह तआला, अपनी जान की दुश्मनों, तुम मुझसे डरती हो, अल्लाह के रसूल से नहीं डरती? अल्लाह के रसूल, अगर डरना होता तो आपसे डरना था, मुझसे क्यों डरती है ये? सबसे ज्यादा हक तो आपका है कि आपसे वो डरे, और मुझसे क्यों डरे? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हुए बोले, आए उमर, तुम जिस रास्ते से चलते हो, उस रास्ते से शैतान भी डर के भाग जाता। बोले, तुम जिस रास्ते से आते, उस रास्ते से शैतान डर के भाग जाता, वो रास्ता बदल लेता, ये तो औरतें हैं, कैसे नहीं डरेंगी आपसे? तो बहरहाल, ये उमर रज़ी अल्लाह तआला की फजीलत है, देखिए। ठीक है, फिर इसी तरह उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, एक मरतबा, इनकी फजीलतें, अल्लाहु अकबर, इनकी ज़िंदगियाँ कैसे थी, कैसे गुजरे, थोड़ा एहसास भी करना, महसूस भी करना। मेरी माँ बहनों, मैं आपको बार बार बोलता हूँ, मेरे भाइयों, अल्लाह के लिए गौर करना। ये वाक़यात सुन रहे ना, सिर्फ सुन के यहीं पर छोड़ना नहीं है, कभी रात को सोते वक्त याद कर लीजिए, ठीक है? और क्या है, कभी किसी फंक्शन में जा रहे, कभी मुलाकात हो रही, रिश्तेदारों के पास जा रहे, आ रहे जा रहे, या कभी हमेशा फ़ोन में तो बात होती रहती, कभी एक दूसरे को सुनाइए ये वाक़यात, बोलिए। बोलने से क्या फ़ायदा होता, एक तो आपको याद रह जाता हमेशा के लिए, और दूसरा हमारे लिए इस्लाम पे अमल करना आसान होता। अगर हम एक दूसरे को बोलेंगे नहीं तो भूल जाते, हमारा ईमान कमज़ोर हो जाता। अगर हमारा ईमान कमज़ोर नहीं होना और हम भूलना नहीं बोले, तो एक दूसरे को हमेशा सुनाते रहना। सुनाएंगे ना इंशाल्लाह, यहीं सुने, यहीं पर ख़त्म तो नहीं कर देंगे ना? वरना बहुत दिन पहले मैं एक वाक़या सुनाता था, क्या हुआ, असल में औरतों का अक्सर क्या है, मिजाज ऐसा होता है, अक्सर जगह, हर जगह नहीं होता। तो बहरहाल, हम आते हैं, सिर्फ एक दूसरे को देख रहे और एक दूसरे से मुलाकात कर लिए, क्या है, उनके कपड़े कैसे है, इनके जेवर कैसे है, ये कैसे, वो कैसे, देख लिए, चले गए। एक मरतबा मैं जब दुबई में था, हमारे एक दोस्त थे, मजाक करते थे बहुत ज़्यादा, लेकिन ऐसे ही एक दिन क्या करे, बोल रहे थे कि फयाज़ भी, अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त भी हमारा क्या है, वहाँ पर तालीम चलता था, मैं लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर भी क्या है सिखाता था। तो एक दिन बोलने लगे कि मैं घर को फ़ोन किया था और कभी नहीं मेरी बीवी आज मुझे ये जवाब दी कि देखो जी, मैं आज इज्तिमा में गई, बोल के बोल रहे। तो अच्छा, इज्तिमा में गए, माशाल्लाह। तो मैं खुश हुआ, कभी भी नहीं गई, अब मेरी बीवी आज बोल रही फ़र्स्ट टाइम कि मैं इज्तिमा में गई। तो माशाल्लाह, मैं बोला कि अच्छा बेगम, आज आप इज्तिमा में गए, तो माशाल्लाह क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या सुने? बोले तो वो पलटा के जवाब दी कि देखो, वो क्या सुनी क्या बोले बाद में, लेकिन मैं इज्तिमा गई ना, वहाँ पर एक औरत बैठी थी मेरे सामने, उसके गले में नेकलेस इतना बेहतरीन था, बहुत अच्छा डिज़ाइन था। तो फिर बोल रही थी कि वैसा नेकलेस मुझे भी हो ना। अब इनो बोले, कहते अम्मा, तुम इज्तिमा में जाके कुछ तो भी सुधर के आते, बोल के मैं सोच रहा था, खुश हो रहा था, इज्तिमा में जाने से और मेरा नुकसान कर रहे, मतलब इज्तिमा में जाके तुम लोगों के डिज़ाइन देख के आ रहे, अब मुझे फिर डिमांड भी कर रहे। तो इस तरह नहीं होना, समझ रहे? आप जहाँ भी जा रहे, सिर्फ टाइम पास के लिए, मुलाकात के लिए, देखने के लिए नहीं, बल्कि हम जो बोल रहे वो याद रखें और दूसरों को पहुँचाना, ये अहम है असल में, एक दूसरे को ये बातें बोलना। हम लोग ये चीज़ें भूल ही गए मुसलमान,
दुनिया की हर चीज हम बोल लेते हैं एक दूसरे को, इन्हों ऐसा करे उन्हों वैसा करे, फलस्तीन में ऐसा हुआ, अफगानिस्तान में ऐसा हुआ, इन्हों ये हुआ वो सब बोल लेते, लेकिन आपस में एक दूसरे को कुरान हदीस की बातें नहीं बोल लेते। अगर ये बोलना शुरू करो, देखो तुम्हारा दिल के अंदर ही एक ईमान की ताजगी कैसे पैदा होती है, आप खुद महसूस करेंगे। इसके जरिए से तुम्हारे दिलो दिमाग में जो सुकून महसूस होगा ना, मैंने समझता कि इतना ज्यादा सुकून फिर किसी और से। कुरान और सुन्नत की बातों को एक दूसरे को शेयर करने से जो दिलो दिमाग में सुकून होता ना, अल्लाहु अकबर, बड़ा सुकून मिलता है, बड़ा इत्मीनान होता है। तो बहरहाल मैं क्या बोल रहा था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज को गए, है ना। जब मेराज में जन्नत को भी देखे, जहन्नम को भी देखे, जन्नत जहन्नम में क्या क्या हुआ ये सब चीज़ें देखे, वापस आए, आने के बाद उमर रजी अल्लाह तआला से बोल रहे थे, आए उमर, मैं जब जन्नत में सफ़र कर रहा था ना, एक हीरे और मोतियों वाला खूबसूरत मैंने महल देखा, और इतना बेहतरीन महल था कि उस महल के आगे कुछ औरतें वुजू भी कर रही थी, और उस महल को देखने के बाद मेरे दिल में ख्वाहिश हुई कि उसके अंदर जाकर मैं देखूं। लेकिन जैसे ही मैं उसके करीब गया और मैं फरिश्ते से पूछा जिब्राइल अलैहिस्सलाम से, अरे जिब्राइल ये किसका महल है, तो जिब्राइल ने बताया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उमर रजी अल्लाह तआला का महल है। जन्नत में अल्लाह ताला उमर रजी अल्लाह तआला के लिए महल बना के रखा, इतना खूबसूरत, इतना खूबसूरत, अल्लाह के रसूल की ख्वाहिश हुई कि मैं जाऊँ और देखूँ। अब जैसे ही उमर रजी अल्लाह तआला का नाम सुने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आए उमर, मैं तुम्हारा महल तो देखा और करीब गया, लेकिन मुझे तुम्हारी गैरत याद आई, तुम्हारी इजाज़त के बगैर अगर मैं तुम्हारे घर के अंदर दाखिल हो गया तो शायद तुम नाराज़ होते होंगे, इसलिए उमर मैं वापस आ गया, अंदर नहीं गया। इतनी सी बात बोलना था, उमर रजी अल्लाह तआला की आंखों से आंसू आ गए, रोना शुरू कर दिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मुझसे पहले आप मेरे घर में चले जाते तो और चार चांद लग जाते मेरे घर के अंदर, मेरी गैरत, मैं नाराज हूंगा, मेरे लिए तो खुशी की बात थी, आप क्यों नहीं गए। बोले ये वो लोग जिनके लिए दुनिया में जन्नत का सर्टिफिकेट, दुनिया में जन्नत का महल दिखाया अल्लाह तआला ने, तो ये उमर रजी अल्लाह तआला अनु है। फिर इसी तरह एक मरतबा उमर रजी अल्लाह तआला अनु के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उहद पहाड़ पे चढ़े, पहाड़ के ऊपर चढ़े तो कौन कौन थे, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अनु और उमर रजी अल्लाह तआला अनु और उस्मान रजी अल्लाह, तीनों को लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा पहाड़ पर चढ़े, पहाड़ लरज रहा था, तो फौरन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आए पहाड़ थम जा, आज तुझ पर एक सिद्दीक और एक नबी और दो शहीद है। बोले सिद्दीक कौन, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह, दोनों शहीद कौन, उमर और उस्मान रजी अल्लाह तआला, अभी शहादत नहीं हुई लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले से बता दिए कि ये शहीद है। तो बहरहाल ये उमर रजी अल्लाह तआला की है। फिर फजीलतें हैं, तो बहरहाल अब इतने ज़्यादा हिम्मत वाले, ताकतवर उमर रजी अल्लाह तआला अनु, लेकिन जैसे ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया तो क्या हालत थी, मैंने पिछले हफ्ते बता दिया, अपना होश व हवास खो बैठे थे, बोले कि नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल नहीं हुआ, वो तो अल्लाह ताला से मुलाकात करने के लिए गए, वो और आने ही वाले हैं, इसी ख्याल में थे। लेकिन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अनु आए और खुतबा दिए, कुरान की दो आयतें दलील के तौर पर सुनाए, तो कहने लगे उमर रजी अल्लाह तआला अनु, अब मेरे पैरों में वो ताकत नहीं रही मेरे जिस्म के इस वजन को वो उठा सके, मैं ज़मीन पे गिर पड़ा, यानी मैं सोचा ही नहीं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल भी हो सकता है, अब मुझे यकीन आ गया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो चुका है। तो बहरहाल उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल पर बहुत ज़्यादा अफसोस में थे, गम में थे। हाँ, और जब जंगें हुई, सहाबा शहीद होने लगे, तो वो जो कुरान जमा करने के लिए मशवरा दिए वो कौन थे, उमर रजी अल्लाह तआला अनु थे। पिछले हफ्ते हम सुने थे ना, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अनु को कुरान एक जगह जमा करने का जो हुक्म, जो मशवरा दिए, वो भी उमर रजी अल्लाह तआला अनु थे। ठीक है, तो उस वक्त, उससे पहले कुरान एक जगह जमा हुआ नहीं था। तो बहरहाल अब थोड़ा तारीख याद रख लो, हिजरी, कब से हिजरत हमारी जो कैलेंडर है कब से शुरू हुआ मालूम है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का छोड़ के मदीना आए, वहाँ से हमारा कैलेंडर शुरू हुआ, हिजरी वहीं से शुरू हुई। ठीक है ना, अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में कितने साल थे, बोलिए, मदीना में कितने साल जिंदा थे,
10 साल मदीना में, याद रखो हमको हमारे नबी की ज़िंदगी के बारे में ये बातें मालूम होना, ये मोटी मोटी बातें हैं, अहम बातें हैं। नबी को नबुवत मिली 40 साल में, राइट। नबुवत मिलने के बाद 13 साल कहाँ थे अल्लाह के रसूल? मक्का में। बोलिए आप, बोलेंगे तो आपको बात समझ में आती। नबी बनने के बाद 13 साल जिंदगी गुजरी नबी की कहाँ पर? मक्का में। मक्का से जब मदीना आए तो फिर मदीना में कितने साल जिंदा थे? 10 साल। अल्लाह के रसूल की पूरी उम्र कितनी थी? 63 साल। समझ में आ गए ना आप? 40 साल में नबुवत मिली, 10 साल मक्का में कितना हो गया? 13 साल मक्का में कितना हुआ? 53 साल, 53 ईयर्स। फिर 10 साल मदीना में कितना हुआ पूरा? 63 ईयर्स। तो ये याद रखो। तो अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद, अब इंतकाल जो हुआ तो उसे कौन सी हिजरी बोलते? गौर से सुना आप सब लोग, गौर से मेरी तरफ देखेंगे मेरी बातें समझ में आएगी। हिजरी कहां से शुरू हुई बोले? मक्का छोड़ के मदीना आए तो अल्लाह के रसूल जिस दिन आए वहां से हमारा कैलेंडर शुरू हुआ, वो भी उमर रजी अल्लाह तआला के जमाने में शुरू हुआ। हमारा जो अभी कैलेंडर चल रहा है हिजरी, वो कहां से शुरू हुआ? मक्का छोड़ के अल्लाह के रसूल जब मदीना आए, ठीक है, मुहर्रम। तो अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ 10 साल के बाद, तो अब उसको कौन सी हिजरी बोलते? 10 हिजरी बोलते, ठीक है। अब अल्लाह के रसूल के इंतकाल के बाद खलीफा कौन बने पहले? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला। अब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अनहु 2.5 साल जिंदा थे, तो 13 हिजरी में अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला उनका इंतकाल हुआ, 13 हिजरी, ठीक है। अब 13 हिजरी में जब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अनहु का इंतकाल हुआ, तो इंतकाल से पहले मैं बोला पिछले हफ्ते सहाबा से वो मशवरा करें ना, अब मेरे बाद किसको खलीफा बनाना है सहाबा से मशवरा करे, तो उसमें से अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अनहु से भी मशवरा करे थे। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अनहु से मशवरा करके बोले, देखो ऐ अब्दुर्रहमान, मेरे बाद उमर को अगर मैं खलीफा बना दूँ तो क्या ख्याल है आपका? तो अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अनहु कहने लगे, आप मुझसे बेहतर जानते हैं, लेकिन बस इतनी सी बात है कि उनकी तबीयत में थोड़ी सी सख्ती है। क्या जवाब दिए? उमर के तबीयत में थोड़ी सी सख्ती है, उसके अलावा मैं कोई फिर शिकायत नहीं करूंगा उमर रजी अल्लाह तआला के बारे में। तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला कहने लगे, सख्ती इसलिए है कि मुझ में नरमी है, जब खिलाफत की जिम्मेदारी संभालेंगे ना खुद ब खुद वो भी नरम पड़ जाएंगे, बोल के बोले। फिर इसी तरह उस्मान रजी अल्लाह तआला से पूछते अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला, आए उस्मान क्या मशवरा है, मैं अगर उमर को खलीफा बनाऊँ तो फिर आपका मशवरा क्या है, मैं मशवरा चाहता हूँ। तो उस्मान रजी अल्लाह तआला कहने लगे, अय अबू बकर, उमर का बातिन से भी अच्छे है उमर, क्या है उनके जो अखलाक, जो जाहिरी जाहिरी तौर पर जो अखलाक दिखते हैं, जाहिर से भी बातिन उनका बहुत अच्छा है, मतलब बहुत अच्छे है उमर रजी अल्लाह तआला, कोई शिकायत नहीं है मुझे अगर आप उनको खलीफा बनाएंगे तो, ठीक है। तो जब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला का इंतकाल हो रहा था, तो उस्मान रजी अल्लाह तआला को बुला के लिखा रहे थे ना, लिखो ये मेरी तरफ से, यानी अबू बकर की तरफ से, मैं खलीफा बनाना चाहता हूँ। बोले और क्या करे? बेहोश हो गए उमर रजी अल्लाह, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तो बेहोश हो गए। लिख रहे थे कौन? उस्मान रजी अल्लाह तआला, हालांकि वो तीसरे खलीफा है, अगर लिखना चाहते तो वहां पर अपना नाम भी लिख सकते थे, लेकिन नहीं लिखे। क्या लिखे? फौरन उमर बोल के लिख दिए। क्यों लिखे? अगर इसी हालत में अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला इंतकाल हो गया, लोगों को अगर मालूम हो गया, किसी का नाम बताए बगैर अगर ये इंतकाल हो गया इनका, बोले तो फिर इख्तलाफ होता, इसलिए बेहतर है बल्कि उमर का नाम लिख दिए। थोड़ी देर के बाद होश आया, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला पूछे, आए उस्मान क्या लिखे? तो क्या जवाब दिए? आए अबू बकर मैं उमर का नाम लिख दिया। तो कितना खुश हो के बोले, हाँ हाँ आए उस्मान मैं उन्हीं का नाम लिखाने वाला था, बोल के बोल दिए अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद उमर रजी अल्लाह तआला अनु खलीफा बने मुसलमानों के, ठीक है, उमर रजी अल्लाह तआला अनु खलीफा बन गए। अब खलीफा बनने के बाद उतबा बिन फरकद रजी अल्लाह तआला अनु कहते हैं, एक दिन देखिए अब हमारे खलीफा भी कैसे थे और आज के हुक्मरान कैसे है, सोचो आप। इसीलिए महात्मा गांधी ने भी कहा था, जो गांधी है ना वो अपनी किताब में लिखा, अभी भी मौजूद है,
अगर दुनिया में अमन और सुकून कायम करना चाहते हो तो उमर जैसी खिलाफत लाओ, दुनिया में पूरी दुनिया में इस अमन और सुकून कायम होगा। बोले गैर मुस्लिम भी ये इकरार कर चुका था कि हमारे सहाबा जैसी हुकुमरानी करे, वैसा अगर आज हुकूमत होती तो कहीं पर कोई जुल्म नहीं होता। अल्लाह, हमारे सहाबा रियल हीरोज थे, रियल हीरोज। पता है ना भाई वो जंग में कितने सहाबा थे हमारे, रूमियों के साथ जो जंग हुई थी कितने, 30,000 सहाबा। लड़ने के लिए कितने, दुश्मन कितना था, 2,40,000 दुश्मनों के साथ सिर्फ 30,000 सहाबा निकले। 30,000, 1,30,000 दुश्मन खत्म हो गए, मालूम है कैसी कुव्वत थी। 1,30,000 दुश्मनों को खत्म कर दिए सिर्फ 30,000 सहाबा। तो याद रखो, ईमान, ईमान जब मजबूत होगा तो फिर ये चीजें भी अल्लाह ताला की मदद हम लोगों को आती है, ठीक है। तो बहरियाल उतबा बिन गरखत रजी अल्लाह ताला नु, फरखत रजी अल्लाह ताला नु कहते हैं, एक दिन मैं खजूर और क्या है हलवा, खजूर का एक अच्छा हलवा बनाया घी से, खजूर और घी से बना हुआ एक अच्छा मीठा हलवा बना के लेके गया उमर रजी अल्लाह ताला नु के पास। अब वो खलीफा है मुसलमानों के, लेके गया तो फौरन सवाल करने लगे सहाबी जो बनाया उनसे, ये जो हलवा मुझे खिला रहे हो, अब यहाँ पर जितने मुसलमान हैं क्या उन सबको तुम खिला सकते बना के? बोले नहीं आए उमर, मैं ये सिर्फ और सिर्फ स्पेशल आपके लिए बना के लेके आया, और इतनी ताकत मेरे पास नहीं है कि मैं इन सबको बना के खिलाऊं। तो कहने लगे ये हलवा वापस लेके जाओ, मेरे रियाया का एक आम मुसलमान जो खाना नहीं खा सकता वो खाना मैं कैसे खाऊं, मैं नहीं खा सकता, जाओ वापस। बोलते बोले इंसाफ देखिए, एक गरीब मुसलमान जो नहीं खा सकता वैसी अच्छी चीज मैं कैसे खा सकता, नहीं खा सकता, जाओ वापस। बोले वापस भेजे, नहीं खाए। ये उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का तख्वा था। फिर इसी तरह उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा खुतबा दे रहे थे तो उनके कपड़ों में 12 पेवंद लगे हुए थे जी। तो उमर रजी अल्लाह तआला खलीफा बनने के बाद भी ऐसा हुआ, एक मरतबा तो जुमा का खुतबा देने के लिए जा रहे, लेकिन जुमा के खुतबे में जाने में देर हो गई, लोग इंतज़ार कर रहे थे, जाकर लोगों से कहते हैं मिंबर पे ठहर के, देखो अभी मैं जो जिस्म पे कपड़ा पहना हुआ हूँ वही एक मेरे पास है, इसको धुलने और सूखने में थोड़ी सी मेरे को देर हो गई, इसलिए मैं आज देर से आया। बोले तो ये उमर रजी अल्लाह तआला की ज़िंदगी थी। फिर इसी तरह क्या है, हमेशा एक ही ऊँट का दूध पीते थे उमर रजी अल्लाह तआला। एक दिन उसका बच्चा उस ऊँट का दूध पी लिया, तो जो लाने वाला दूध निकाल के लाने वाला क्या करा, अब वो तो बच्चा पी लिया क्या करूँ, बल्कि मुसलमानों के सदक़े का ऊँट का दूध निकाल के लेके आया। तो उमर रजी अल्लाह तआला कहने लगे कि क्या तू मेरे पेट में जहन्नम का आग भरना चाहता है, मतलब ये तो मुसलमानों का है, आम लोगों के सदक़े का ऊँट है, वो दूध मैं कैसे पी सकता। ये अल्लाह से डर था उनके दिल में। फिर इसी तरह एक मरतबा उमर रजी अल्लाह तआला दौड़ रहे थे, दौड़ रहे थे तो रास्ते में अली रजी अल्लाह तआला मिले और पूछे क्या है उमर तुम कहाँ जा रहे हो। खलीफा, अब ये जो भी बातें सुन रहे ना, थोड़ा आज के हमारे CM और PM को नज़र में रख के सोचो, उस ज़माने में के PM हैं कौन, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, वाकियात कैसे हैं, पहनने के लिए कपड़ा कैसा है, खाने के लिए खाना कैसा है। फिर इसी तरह एक मर्तबा क्या है, ये ऊँट गुम हो गया, तो सदक़े का ऊँट था भाग गया, तो ये खुद दौड़ते हुए ढूंढने के लिए निकले। अली रजी अल्लाह तआला अन्हु पूछे आए उमर कहाँ जा रहे, तो बोले कि एक मुसलमानों का सदक़े का ऊँट गुम हो गया है, मुझे डर है क्योंकि वो मुसलमानों का है, आम रियाया का है, मुझे डर है, अब क्योंकि मैं ज़िम्मेदार हूँ मुसलमानों का, इसलिए उसको पकड़ के लेके आना, मेरी ज़िम्मेदारी है, उसको ढूंढते हुए निकला। बोले फिर इसी तरह कहने लगे कि अगर मेरी रियायत में एक जानवर भी अगर प्यासा मर जाए, खत्ताब के बेटे को डर लगता है क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसके ताल्लुक़ से सवाल न कर ले, जानवर भी अगर प्यास से मर गया तो मुझे डर है अल्लाह अगर सवाल करा क़यामत के दिन, आए उमर तेरी खिलाफत में एक ऊँट प्यासा मर गया तो क्या कर रहा था, मुझे डर लगता है इसलिए जानवरों का भी इतना ख्याल रखते थे, अल्लाह के लिए गौर करना। आज कैसा जुल्म, किस किस पे जुल्म, कैसे कैसे वाकयात है, और उस ज़माने में इंसाफ देखिए उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का, औरतों बच्चों को तो छोड़िए जानवरों के साथ भी ये डर था कि कोई जानवर भी प्यास से न मरे।
आज लोग तड़प तड़प के मर रहे हैं ना। कुछ दिन पहले ही हम देखे ना कोरोना की वजह से लोग कैसे मर रहे थे, कितनी तकलीफें होंगी, क्या क्या हालात गुजरे, उसके बावजूद भी हम और हमारे हुक्मरान और पूरी दुनिया के हुक्मरान की हुक्मरानी कैसी और हमारे सहाबा की हुक्मरानी कैसी है, सोचिए। एक एक वाकया मैं मुख्तसर करके जल्दी जल्दी आपको सुना रहा हूँ, याद रखो। इसी तरह एक मरतबा रियाया का हालात मालूम करने के लिए उमर रज़ी अल्लाह तआला अपना नींद हराम करके अपनी नींद हराम करके घूमते थे। मालूम है आप कई मरतबा सुने होंगे वाक़यात, रात को बहुत कम सोते थे उमर रज़ी अल्लाह तआला, घूमते थे मुसलमानों के गलियों में जाते थे, देखते थे कहाँ कौन सी परेशानी है, क्या तकलीफ है, घूमते थे। तो एक मरतबा ऐसा हुआ, रात को निकले मदीना के गलियों में घूम रहे थे, एक बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही थी। सुनो, बच्चे की रोने की आवाज़ आ रही थी, घर के बाजू में ठहरे और कोने से आवाज़ सुन रहे थे। उस घर का मर्द बोल रहा था, दूध पिला दो ना, दूध पिला के जल्दी से बच्चे को सुला दो, क्यों रो रहा बच्चा। बीवी बोल रही थी, नहीं नहीं, उमर रजी अल्लाह ताला अनु राशन का ऐलान करे, जो बच्चा दूध छोड़ देता उसको मैं राशन दूंगा, इसलिए मैं अपने बच्चे को जल्दी दूध छुड़ा रही हूँ, क्योंकि जब ये भी रोटी खाने की आदत पड़ जाएगी मैं जाके वहां से राशन का इंतजाम करूंगी, मैं बोल सकूंगी जाके कि देखो मेरा बच्चा भी खाने के लायक हो गया। क्योंकि गरीबी ऐसी थी कि बच्चे का भी अगर राशन मिल जाए तो। इस तरह बच्चों को रुला रहे, रो के, मतलब बच्चा भूख से तड़प रहा तो माँ दूध नहीं दे रही, उसको आदत डाल रही थी। जब ये वाकया सुने उसी वक्त उमर रजी अल्लाह ताला ने रोते हुए वापस पलटे। सहाबा कहते हैं जिस दिन ये रात को वाकया हुआ, सुबह फजर की नमाज पढ़ाने के लिए उमर रजी अल्लाह ताला ने मिंबर पे ठहरे, उस वाकये को सोचते हुए इतना रो रहे थे, इतना रो रहे थे, हिचकियां लग गई उमर रजी अल्लाह ताला ने की फजर की नमाज पढ़ाते हुए, डर रहे थे। जैसे ही फजर की नमाज पढ़े ऐलान कर दिए, कोई माँ अपने बच्चे को वक्त से पहले दूध ना छुड़ाए, क्योंकि मैं ऐलान कर रहा हूं कि हर दूध पीने वाले बच्चे को भी राशन जारी कर दूंगा। डर देखिए, अल्लाह कयामत के दिन ना पकड़े, इस डर की वजह से उमर रजी अल्लाह तआला नु ऐसी खिलाफत कर रहा, क्या है, चला रहे थे। एक बूढ़ा एक मरतबा भीख मांग रहा था, पूछा, वो यहूदी था, हालांकि देखिए गैर मुस्लिमों के साथ मुसलमान जुल्म करते, उमर रज़ी अल्लाह तआला ने कत्ल करे, तलवार के जोर पर इस्लाम फैला, ये जितनी भी बातें होती ना, देखो अब उमर रज़ी अल्लाह तआला की जिंदगी कैसी थी। यहूदी था, बूढ़ा था, भीख मांग रहा था, तो उमर रज़ी अल्लाह तआला ने देखे, क्या हुआ, तुम भीख क्यों मांग रहे। तो उस यहूदी ने जवाब दिया, मुझे मुसलमानों को टैक्स देना है ना, इसलिए टैक्स जमा कर रहा हूं मैं। उमर रजी अल्लाह ताला अनहु कांपने लगे वहीं पर, जैसे ही सुने ये यहूदी हैं, अब ये टैक्स देना है लेकिन मेरे पास पैसे नहीं, क्योंकि मैं बूढ़ा हूं, मेहनत नहीं कर सकता, इसलिए भीख मांग रहा। सुनते ही कांपने लगे और फौरन ऐलान शुरू कर दिए, आज के बाद किसी बूढ़े के ऊपर भी कोई टैक्स वसूल नहीं करेंगे हम, जो कमजोर है, जो बीमार है, जो बूढ़े, उनके ऊपर भी कोई टैक्स नहीं होगा। आज टैक्स दे रहे ना हम, हमको मालूम ही नहीं असल में हम कितना टैक्स दे रहे हैं, हम समझते हैं हम कुछ भी नहीं दे रहे, लेकिन हर चीज में हम हुकूमत को टैक्स दे रहे हैं। अल्लाह के लिए गौर करना। तो बहरहाल रात के वक्त एक मरतबा ऐसा हुआ, तलहा बिन उबैदुल्ला, सुनो इस वाकये को भी, एक सहाबी जिनका नाम तलहा बिन उबैदुल्ला है, वो कहते हैं कि मैं एक मरतबा उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को देख रहा था, वो रोज़ाना रातों को निकल रहे हैं, असल में कहाँ जाते हैं, मैं उनकी लग्जिशों को ढूंढने के लिए निकला। असल में मेरे दिल में ख्याल ये आया कि असल में ये क्या करते जाके, उनकी कुछ गलती होती होंगी, उनकी लग्जिश होती होंगी, क्या गलती करते हैं, ऐसा क्या गुनाह करते होंगे, बल्कि छुपके से ढूंढने के लिए निकला। हर रात उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक घर में जाते हैं, थोड़ी देर रहते हैं, वापस आते हैं, हर रात यही मामूल है, ऐसा क्यों हो रहा। तलहा बिन उबैदुल्ला छुपके से निकले, एक रात इंतज़ार में थे, थोड़ी देर के बाद गए उमर रज़ी अल्लाह तआला उस घर में, गए निकल के वापस चले गए। तो तलहा बिन उबैदुल्ला जो थे, वो उमर रज़ी अल्लाह तआला जैसे ही उस घर से वापस गए तो उस घर के अंदर ये सहाबी चले गए, जाके देखते हैं तो उस घर में सिर्फ एक बूढ़ी औरत थी, जो नाबीना थी, आँखों से आँखें भी नहीं नज़र आती थी, कमज़ोर थी, अपाहिज भी थी, ये वो उठ के खुद अपने लिए न खाना बना सकती थी, न काम कर सकती थी। उस औरत के पास गए, जाकर बोलती है, माँ, ये पूछते हैं तलहा बिन उबैदुल्ला, सवाल करते हैं कि माँ, अभी जो एक आदमी आया ना तुम्हारे घर में, वो क्या करके गया तुम्हारे घर में, किस लिए आया था। तो वो बूढ़ी औरत कहने लगी, देख बेटा, मैं आँखों की अंधी,
और हाथ पैर भी मेरे कमजोर हो गए, मैं कुछ काम भी नहीं कर सकती। वो मेरे घर में हर रोज आता है रात को और मेरे लिए खाने का इंतजाम करता है, मेरे घर की सफाई करता है और वापस चले जाता है। तो तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह तआला अनु कहने लगे, सोचने लगे कि मैं उमर की लग्जिशों को ढूंढने के लिए निकला, मैं कितनी बड़ी गलती करा। और वो सवाल करते हैं उस बूढ़ी औरत से, माँ अभी जो आया रोज जो आता है क्या उसके बारे में तुझे मालूम है वो कौन है? बूढ़ी कहती है, बेटा हर रोज आता मेरी खिदमत करके जाता, कई मर्तबा मैं सवाल करी आप कौन है आपका नाम बताइए, आज तक उसने उसका नाम भी नहीं बताया, मुझे मालूम ही नहीं है वो कौन है, लेकिन मेरे घर में आके मेरी खिदमत करके जाता। तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह तआला हैरान परेशान हो गए कि मैं उमर के ताल्लुक से गलत सोच रहा था, उनकी लग्जिशें ढूंढने निकला, लेकिन उमर मुसलमानों के खलीफा, मुसलमानों के जिम्मेदार, काम क्या कर रहे, अपनी रियाया के हालात मालूम करते, बूढ़े लोगों के लिए खाने का इंतजाम करते, उनकी खिदमत करके आते, ये है उमर रजी अल्लाह तआला। कितने वाकयात ऐसे हैं, सख्ती के बारे में सुने लेकिन नरमी कैसी है देखिए उमर रजी अल्लाह तआला। एक रात निकले ना, जाके ऐसे गश्त कर रहे थे रातों को, अंदर घर के अंदर से आवाज आ रही थी, माँ बोल रही थी बेटी से, बेटा दूध में पानी मिला दे। बेटी बोल रही थी, नहीं माँ उमर रजी अल्लाह तआला का हुक्म है, पानी नहीं मिला सकती मैं। माँ बोल रही थी, बेटा उमर तो नहीं देख रहे ना, मिला दे पानी थोड़ा सा दूध में। बेटी क्या बोली, बेट अम्मी अल्लाह तो देख रहा ना, उमर नहीं देख रहे होंगे, लेकिन ये सब बातें सुन रहे थे बाहर से उमर रजी अल्लाह तआला। क्या बोली, सिर्फ अल्लाह तो देख रहा ना अम्मी, मैं नहीं मिला सकती। इतनी बात सुनना था, उसकी दीनदारी, उसका तकवा मालूम हो गया। फौरन सुबह हुई तो घर को भेजे पैगाम देके, मेरे बेटे को उस लड़की से निकाह करना है। घर जाके पहले बीवी से बोलते, बेगम कौन है आप, किसका नंबर है बेटों का शादी के लिए। उस जमाने में हमारी तरह नहीं होती थी शादियां, धूमधाम से ये करो वो करो, फंक्शन रस्में रिवाज कुछ भी नहीं होती थी, शादी आसान थी। मैं खुद पहले तो बोलते, मैं खुद करने का इरादा किया असल में उस लड़की से शादी, लेकिन क्योंकि अब मैं कमजोर हो चुका हूं, अब मैं नहीं करूंगा, लेकिन मेरे बेटे से निकाह करूंगा। गए सीधा अपने बेटे के ताल्लुक से पैगाम भेजे, ना नसब, ना खानदान, ना गोरी है, ना काली है, कैसी है, क्या है, कुछ भी नहीं देखे, उसकी दीनदारी सुने, सिर्फ ये अल्फाज सुने, गए और पैगाम भेज दिए। वो लोग भी खुशी से कबूल कर लिए, घर की बहू बना दिए उमर रजी अल्लाह तआला। आज अगर ऐसा दीनदारी की बुनियाद पर रिश्ते होते तो फिर हमारे घर में लड़ाइयां, झगड़े, फसाद, कोर्ट केस, तलाक नहीं होता। इस्लाम से कितना दूर जा रहे हम, अपने आप से सवाल करो, उस जमाने में कैसे होते थे रिश्ते, आज के जमाने में कैसे हो रहे। लड़की को सिर्फ देखने जाने के लिए आज हमारे पास कितने तरीके हैं, क्या क्या चीज़ें देख के आते लड़की के अंदर। मेरे है यूट्यूब पे लेक्चर, कभी देख लेना आप, शादियों के ताल्लुक से एक नहीं कई लेक्चर्स हैं। शादी बर्बादी के नाम से भी मेरा लेक्चर है, शादियों में होने वाली गलतियों के नाम से भी मेरा लेक्चर है, आप देख लेना, उस पर इंशाल्लाह बहुत सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। तो बहरहाल इसी तरह उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु क्या है, हाँ इतने सारा मतलब इतना ज़्यादा अल्लाह का डर, तकवा और ऐसा इंसाफ करने के बावजूद भी उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह से कैसा डरते थे, एक वाकया मरते दम तक याद रखना मेरी माँ बहनों। एक इंतहाई अहम हदीस सुना रहा हूं मैं आपको, मरते दम तक याद रखना आप इस बात को, और लोगों को सुनाते रहना, लोगों को बोलते रहना, याद रखो। क्या हुआ, हुजैफा बिन यमान रजी अल्लाह तआला अन्हु, हुजैफा बिन यमान, याद रख लो इस सहाबी का नाम। ये जो हुजैफा बिन यमान थे, इनको अल्लाह कौन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जिंदा थे उनको बुला के कुछ मुनाफिकों के नाम बता दिए। मुनाफिक कौन, जो दिल में इस्लाम का दुश्मन, इस्लाम की दुश्मनी दिल में छुपाता लेकिन लोगों के सामने मुसलमानों की जैसा एक्टिंग करता, इसको मुनाफिक बोलते। उस जमाने में ऐसे बहुत सारे लोग थे, इस्लाम के दुश्मन थे लेकिन सामने डर की वजह से, नहीं हम भी मुसलमान हैं, हम भी मुसलमान हैं बोल के इस तरह लोगों के साथ मिलकर नमाज पढ़ते थे। अब ये मुनाफिक सब के सब जहन्नम में जाने वाले हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला एक दिन बता दिया कौन कौन मुनाफिक है, क्योंकि मालूम नहीं पड़ता ना, सबके साथ मिलके नमाज भी पढ़ते थे, रोज़ा भी रखते थे, सब करते थे, लेकिन दिल के अंदर कुफ्र, मुसलमानों को हमेशा सताना, धोखा देना, मुसलमानों की बातें पूरे लेके जाके दुश्मनों को सुनाना, ये था उनका काम। अब
इनके नाम पूरे हुजैफा बिन यमान रजी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता दिए, आए हुजैफा याद रखो, किसी को भी नहीं बोलना, लेकिन फलां आदमी मुनाफिक है, फलां मुनाफिक, फलां मुनाफिक, फलां, सब नामा बता दिए। सुनो अब, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद, अब मालूम हुआ कि मुनाफिक कौन, इनको मालूम है, बार बार जाते हुजैफा रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास, बोलते आए हुजैफा बता दो, आए हुजैफा बताओ मुनाफिक कौन है, आए हुजैफा बताओ मुनाफिक कौन है, हुजैफा बताओ। हुजैफा बोलते रजी अल्लाह तआला मैं नहीं बताऊंगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे मना करे, मैं नहीं बता सकता। एक दिन रोते हुए कहते हैं कौन, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, क्या बोल रहे, आए हुजैफा मैं इसलिए नहीं पूछ रहा कि मुनाफिक कौन कौन है मालूम करके उनका मजाक उड़ाऊं या उनको सताऊं या उनको कुछ बोलूं, आए हुजैफा मैं तो इसलिए मैं आपको सवाल कर रहा हूं, वो जो मुनाफिकीन के नाम अल्लाह के रसूल बताए उसमें मेरा नाम तो नहीं है। समझ में आई बात, वो जो इस्लाम के दुश्मनों का नाम अल्लाह के रसूल बताए ना, उन नामों में मेरा नाम तो नहीं है, कहीं मैं उन मुनाफिकों में तो नहीं हूं, कहीं मेरा ईमान भी खराब हो गया, कहीं मैं भी ईमान से खाली होकर मुनाफिकों में मिल गया, ऐसा तो नहीं है। मुझे डर है ऐ हुजैफा बताओ, मुझे डर है कहीं मैं मुनाफिकों में से तो नहीं हूं। क्या ये डर हमको भी कभी हुआ? अब इंतहा ये जो वाकया सुना के मैं आपको, जो वाकया असल में मैं आपका इशारा करना चाह रहा हूं वो ये है, मरते दम तक याद रखने वाली बात जो मैं बोला वो ये है, असल में क्या ये डर जो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को हुआ था, ऐसा डर कभी हमको भी हुआ क्या? मैं भी कहीं इस्लाम से निकल के मुनाफिकों में, मुशरिकों में, काफिरों में तो नहीं शुमार हुआ, अल्लाह की नजर में मेरा नाम भी इस्लाम से हटा दिया गया, कभी ऐसा हुआ? कभी डर हुआ कि कहीं मैं अल्लाह के नजर में मुसलमान नहीं हुआ होऊंगा? कभी डर नहीं हुआ हमको। उमर रजी अल्लाह तआला को डर हो रहा क्यों फिर? हमको तो कभी नहीं डर हुआ, हालांकि उमर रजी अल्लाह तआला को अल्लाह ताला जन्नत की सर्टिफिकेट भी दे दिया और जन्नत में घर भी बता दिया, जन्नत की बशारत भी है, सब कुछ मालूम है, फिर भी उमर रजी अल्लाह तआला को डर रहे हैं कहीं मैं इस्लाम से खारिज नहीं हुआ, कहीं मैं भी मुनाफिक तो नहीं हुआ। तो वह सहाबा को डर होता था और हमको डर नहीं हो रहा क्यों? इसलिए मिसाल दे रहा हूं, जिसके पास माल होता ना, पैसे होते ना, सोना चांदी होता ना, वो क्या करता? छुपा के रखता, लॉक करके रखता, अलमारी में रखता, घर का ताला डाल के निकलते, घर से बाहर निकले तो क्यों? अंदर कुछ कीमती चीजें हैं, कोई चोर उसको चोरी ना कर ले। अगर वही आप एक फकीर को, भिखारी को देखेंगे बस स्टैंड पे जो सोता ना, रेलवे स्टेशन पे जो सोता ना, वो कुछ लॉक करने के लिए उसके पास कोई चीज होती, चाबी होती उसके पास? नहीं। क्यों नहीं? वो लॉक करके क्यों नहीं सोता बोलिए? क्योंकि उसके पास कुछ भी नहीं है। जिसके पास कुछ भी नहीं है वो बेफिक्र होके सो गया, जिसके पास कुछ है वो लॉक करके सो गया क्योंकि उसको डर है। जिसको डर है इसका मतलब उसके पास कुछ है, जिसके पास डर ही नहीं है उसके पास कुछ भी। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को डर हुआ इसलिए कि उनके पास ईमान था, कहीं मेरा ईमान खत्म ना हो जाए, ये डर था। अब जिसको डर ही नहीं है उसका मतलब फिर, जिसके पास ईमान नहीं है उसको डर नहीं होता, वो बेफिक्र रहता, अरे मेरे पास है कुछ भी नहीं ना भाई। जिस तरह हम पैसों के ताल्लुक से डरते हैं मेरी माँ बहनों, ईमान के ताल्लुक से भी डरते रहना, कहीं मेरा ईमान तो खराब नहीं हो गया, कहीं मैं इस्लाम से बाहर तो नहीं हुआ, ये डर हमको है तो समझिए हम ईमान वाले हैं। अगर डर ही नहीं है हमको ईमान के ताल्लुक से तो फिर हमारे दिलों में ईमान नहीं है, फिर याद रखो, क्योंकि हमारे सहाबा डरते थे, हम क्यों ना डरे? समझ रहे? तो बहरहाल उसके बाद एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा उमर रजी अल्लाह तआला फिर क्या करते थे मालूम है? आग जलाते थे, आग जला के ऐसा उस आग के करीब अपना हाथ करते थे और जैसे ही गर्म होता, चुरका लगता, तकलीफ होती, फौरन अपना हाथ उठा लेते और अपने आप से बात करते, कहते अय उमर ये तो दुनिया की आग है, तुम इसे बर्दाश्त नहीं करते, अल्लाह ताला की जहन्नम की आग को कैसे बर्दाश्त करोगे? अपने आप से सवाल कर रहे, डर देखिए, अय उमर तुम दुनिया की आग को बर्दाश्त नहीं करते, जहन्नम की आग को कैसे बर्दाश्त कर सकते?
कभी हम भी ऐसा सोचे, कभी खाना बनाते हुए आपके भी हाथों के ऊपर कभी वो गर्म पानी गिर गया होगा, कभी तेल उछला होगा, कभी चुरका कुछ तो भी लग गया होगा गर्म चीज़, उसकी वजह से फिर हमको भी तकलीफ़ हुई होगी। अब उस तकलीफ़ के वक़्त हमें भी कभी याद आया होगा, ये तो दुनिया की आग है, इसको मैं बर्दाश्त नहीं कर रहा, जहन्नम की आग को कैसा बर्दाश्त करता होगा, बोल के अल्लाह से डर हुआ कभी? तो याद रखो, ये सब ईमान वालों के दिल में ये सब ख्याल आते हैं। ईमान जितना मजबूत होता उतना ज़्यादा अल्लाह का डर होता, फिर ऐसे अल्फाज निकलते। तो बहरहाल एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हाथ में उमर रज़ी अल्लाह तआला का हाथ पकड़े, एक अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला का हाथ पकड़ के इस तरह उठा के बोले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि कल क़यामत के दिन भी क्या है, हम इसी तरह साथ में होंगे, जन्नत में भी इस तरह साथ में होंगे। फिर इसी तरह एक मरतबा ऐसा हुआ, उमर रज़ी अल्लाह तआला मुल्क शाम की तरफ जा रहे थे, तो उनका जो ग़ुलाम था, नहीं उमर रज़ी अल्लाह तआला जब जा रहे थे, एक सहाबी अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला वो कहते हैं कि आए अमीरुल मोमिनीन, अब तुम जहाँ पर जा रहे हैं वहाँ के लोग तोहफे लेके ठहरे, आपके लिए वेलकम करने के लिए खुशी से इंतज़ार कर रहे, आप थोड़ा अच्छे कपड़े वगैरह पहन के क्या है अच्छी तरह जाइए ना, बड़े बड़े सरदार आपसे मुलाकात करने के लिए आए। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला ने क्या जवाब दिया मालूम है? आए अबू उबैदा, इज़्ज़त इस्लाम में है, इज़्ज़त इस्लाम की वजह से है। इसी तरह एक मरतबा खलीफा बनने के बाद माल बहुत सारा जब आ गया, माल का ढेर देखते हुए उमर रज़ी अल्लाह तआला कहने लगे, अपने आप से ही बात करते थे, ये सब ईमान की निशानी है, हम भी कभी अपने आप से बात करें अल्लाह ताला क्या होगा मेरे साथ, कैसा करेगा, मेरा ईमान कैसा है, अपने आप से भी बात करें तो फिर हमारा ईमान ताज़ा होता। जब माल का ढेर देखे तो क्या बोल रहे मालूम है? आए उमर, तू क्या था, बकरियों का चरवाहा, एक लकड़ी लेके बकरियों के पीछे, कभी ऊंटों के पीछे भागने वाला, लेकिन आज देख इतना बड़ा माल का ढेर तेरे सामने पड़ा हुआ है। उमर, ये जो इज्जत मिली ये इस्लाम की वजह से मिली तुझे, अगर इस्लाम ना होता तो ये इज्जत नहीं मिलती थी। तो ये अल्फाज याद रखने हैं, इज्जत किस में है? इस्लाम में है। इस्लाम छोड़ के आज हम इज्जत हासिल करना चाह रहे, अल्लाह इज्जत नहीं देगा। खास तौर से आज हमारे नौजवान, चाहे वो लड़कियां हो या लड़के हो, आज हमको माल की मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत, दौलत की मोहब्बत, इसलिए अरे पर्दा करके गए तो, बुरखा पहन के गए तो इज्जत नहीं मिलती भाई, दाढ़ी रख के गए तो इज्जत कहाँ मिलती भाई, टोपी लगा के गए तो इज्जत कहाँ मिलती भाई, टखनों से ऊपर कपड़ा पहने तो कहाँ इज्जत मिलती? इज्जत क्या है? यहूदियों के तरीक़े पर। इज्जत कहाँ है? काफिरों के तरीक़े पर। इज्जत कहाँ है? ईसाइयों के तरीक़े पर। इसीलिए उनकी नकाली करते हुए हमारा नौजवान बाल वैसे बनाता, हमारे नौजवान शक्ल वैसे बनाते, आज हमारी औरतें कहां जा रही, किसके तरीके पे? इज्जत उसमें है, नाचने में इज्जत है, गाने में इज्जत है, बेपर्दा घूमने में इज्जत है। उमर रज़ी अल्लाह तआला कहते नहीं, इस्लाम में इज्जत है। आप गौर करो दुनिया में भी आज क्या हालात हो रहे, अल्लाह किसको इज्जत दे रहा और किसको इज्जत मिलेगा? इस्लाम की वजह से इज्जत है, वरना इस्लाम को छोड़ेंगे तो फिर हमारे को इज्जत मिलने वाली नहीं। एक मरतबा तो ऐसा भी हुआ, उमर रज़ी अल्लाह तआला के दौरे खिलाफत में क्या हुआ, कुछ लोग आए दूसरे मुल्क से, आके मुसलमानों से पूछ रहे कहाँ है भाई तुम्हारा बादशाह कहाँ है? साहबा बोले हमारा बादशाह नहीं होता, हमारा खलीफा होता। तो ठीक है, कहाँ है तुम्हारा खलीफा? बोले जाओ ऐसे मस्जिद में होंगे शायद। अब वो दो जो दूसरे मुल्क से आए, आके देखे मस्जिद में उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुछ भी नहीं, सिर्फ उनके हाथ में एक लकड़ी है, जो हमेशा अरब में मामूल था, बकरियों के चरवाहे भी, ऊँटों के चरवाहे, और आम तौर पर आज भी देहातों में बहुत सारे लोग क्या है, सिर्फ अपने हाथ में लकड़ी पकड़ के चलते, जो खेत के काम करने वाले, ठीक है ना। इसी तरह वो आदतन एक छोटी सी लकड़ी उमर रज़ी अल्लाह तआला उनके हाथ में हमेशा रहती थी, लकड़ी बाजू में रखे, सिर्फ एक हाथ अपने सर के नीचे रखे, मिट्टी में लेटे अल्लाह कौन, उमर रज़ी अल्लाह तआला। सोचो उस जमाने के पीएम से भी कुछ कम नहीं है, खलीफा है, आधी दुनिया पे हुकूमत उमर रज़ी अल्लाह तआला की, कोई सिक्योरिटी नहीं है, कोई आमने सामने तलवार पकड़ के ठहर के नहीं है, अकेले लेटे बेफिक्र। अब वो जो दो आए थे ना दूसरे मुल्क से, उमर रज़ी अल्लाह तआला करीब में जाके कहते हैं आए उमर, आज तुम्हारा नाम सुन के आधी दुनिया डर रही है और आप अकेले इतने बेफिक्र बगैर सिक्योरिटी के, अल्लाह कैसी इज्जत दिया देखिए, कोई डर नहीं,
पूरी दुनिया डर रही है मुसलमानों के आज ये खिलाफत को देखकर, उस जमाने में उमर रजी अल्लाह तआला। तो ये इज्जत, ये बेखौफ वाली जिंदगी कैसे मिली? इस्लाम पर अमल करने की वजह से मिली, ईमान मजबूत होने की वजह से मिली। आज पूरी दुनिया में मुसलमान को डरना पड़ रहा ना, एयरपोर्ट में गए तो डर, ऑफिस में गए तो डर, बुरके पे पाबंदियां, दाढ़ी रख के गए तो डर, मुसलमान का नाम लेने के लिए डर रहे आज, हर जगह डर, हर जगह डर। लेकिन उस जमाने में मुसलमानों का नाम लेके पूरी दुनिया डरती थी। फिर ये ऐसा क्यों हो गया, क्यों हो गया? क्योंकि सहाबा का जैसा ईमान था आज वैसा ईमान नहीं रहा, नहीं रहा बोले तो नहीं चलता, रखना, आज बनाओ, अल्लाह फिर से देगा वो इज्जत, अल्लाह फिर से वो इज्जत देगा इंशाल्लाह मुसलमानों को। शर्त ये है कि हम खुद सुधरे और ईमान वाले बने, अल्लाह इंशाल्लाह इज्जत देगा, पूरी दुनिया में मुसलमानों की इज्जत होगी। तो बहरहाल, तो ये चीज़ें याद रखने की है। अब और एक बेहतरीन वाकया सुनाता हूँ, सुनिए। बहरहाल आज ही इंशाल्लाह कंप्लीट कर दूंगा उमर रजी अल्लाह तआला का पूरा जो भी अहम अहम वाकया थे, अगले संडे को, अगले इतवार को इंशाल्लाह उस्मान रजी अल्लाह तआला का भी इंशाल्लाह वाकया बयान करूंगा। वो तो बड़ा दर्दनाक वाकया है उस्मान रजी अल्लाह तआला का, कुछ इल्मी बातें होंगी लेकिन आप ज़रूर सुनिएगा। अब फलस्तीन जो है ना, फलस्तीन, अभी जो फलस्तीन में जो जंग हो रही है, कुछ दिन पहले मुसलमानों का यहूदियों के साथ जितनी भी जंग हुई, वहाँ पर बड़ी बड़ी बिल्डिंगें गिर गई, बच्चे मर गए मुसलमानों के, औरतें मर गई, क्या क्या हो गया आज वहाँ पर। वो फलस्तीन आज जो यहूदियों के कंट्रोल में है, उनके कब्जे में है, उमर रजी अल्लाह तआला के ज़माने में भी ईसाइयों के कब्जे में था, लेकिन उमर रजी अल्लाह तआला ने फौज भेजे और पूरा फलस्तीन मुसलमानों के हाथों में आ गया था। अब वहाँ के ईसाई लोग क्या बोले, सहाबा का काफिला गया, जंग जीत लिए, अब वहाँ का ईसाई जो था वो चाबियाँ देने के बारे में बोल रहा था कि ठीक है, मैं मुसलमानों के हाथों में चाबियाँ दूंगा लेकिन तुमको नहीं दूंगा, तुम्हारा जो खलीफा होगा, तुम्हारा जो जिम्मेदार होगा उसको बुलाइए, उसके हाथों में मैं चाबियाँ दूंगा। क्योंकि ईसाइयों के किताब में भी लिखा हुआ है फलस्तीन फतह होगा, और फलस्तीन को फतह करने वाले कौन लोग होंगे और उनके निशानियां क्या क्या है, सब बाइबिल में लिखे हुए थे उस जमाने में। आज की बाइबिल है लेकिन क्या है, ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो किताब थी उनकी किताब में भी लिखे हुए थे। इसलिए वो जो ईसाई पादरी बोला कि नहीं, तुम्हारा खलीफा कौन है उसको मैं देखने वाला हूँ। सहाबा वहाँ से पैगाम भेजे, अब उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु यहाँ से निकले, कहाँ से निकले, कहाँ थे उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, मदीना में। खिलाफत कहाँ से, मदीना में थी, ठीक है। अब मदीना से फलस्तीन को जा रहे हैं उमर रजी अल्लाह तआला, कैसा जा रहे देखिए, गुलाम को साथ में लिए, एक जानवर को साथ में लिए, बोले कि गुलाम तू 5 मील तक पैदल चलेगा, सवारी की रस्सी पकड़ के मैं सवारी के ऊपर बैठूंगा, और जब 5 मील ख़त्म हो जाए तू सवारी पर बैठेगा, मैं 5 मील रस्सी पकड़ के जानवर का मैं चलूँगा। है कोई ऐसा सीएम पीएम एमएलए की तो बात छोड़िए, खाली गली का कारपोरेटर बन जाता तो कैसा हो जाता, नहीं, खाली गली का कारपोरेटर बन गया तो ज़मीन से उसके कदम 2 फीट ऊंचे हो जाते हैं, निगाहें पूरी। अरे उन्हें कारपोरेटर तो छोड़ो, आज हमारी हालत क्या है, अगर कोई खाली गाड़ी भी खरीद लिया ना, 2 व्हीलर से जाके 4 व्हीलर खरीद लिया तो उसको अपने गरीब रिश्तेदार पूरे नज़र नहीं आते, उसको अपने आप को बड़ा अमीर ताकतवर पता नहीं क्या क्या समझ लेता, अब जाके ऐसी ऐसी बातें करते हुए आज कैसे, आज हमारा अकड़ना कैसा है, हमारा तकब्बुर कैसा है, चंद पैसे नज़र आ गए तो हम कैसे बदल जाते हैं। लेकिन उमर रजी अल्लाह तआला मुसलमानों के खलीफा जा रहे फलस्तीन को, एक गुलाम को साथ में लेके जा रहे, इंसाफ कैसा, मैं 5 किलोमीटर चलूँगा पैदल, तुम 5 मील चलना पैदल, जा रहे। अब वहाँ फलस्तीन में सब ईसाई इंतज़ार कर रहे, तोहफे लेके इंतज़ार में ठहरे, मुसलमानों का खलीफा आ रहा, कैसा है देखेंगे बोल के। आप मंजर थोड़ा इमेजिन करके देखना, तसव्वुर करके देखना। हुआ ऐसा, 5 किलोमीटर जो आखिर यानी फलस्तीन में दाखिल होने के लिए जो 5 मील बाकी थे, वहाँ पर नंबर आया गुलाम को सवारी पर बैठने का नंबर आया। अब गुलाम बोला, है उमर सिर्फ 5 किलोमीटर है, 5 मील है, मेरी बारी है, लेकिन मैं खुशी से मेरी बारी मैं आपको देना चाहता हूँ। है उमर तुम खलीफा हो, तुम ऊपर बैठिए, लोग इंतज़ार कर रहे, मैं पैदल चलूँगा। बोले उमर रजी अल्लाह तआला, नहीं,
नहीं, जो हमारी बात हुई वही बात, बात से मुड़ना नहीं है, मुकरना नहीं है। और मैं इंसाफ चाहता हूँ, बैठना तुमको ही है, मुसलमानों का खलीफा आदि दुनिया को फतेह करके फलस्तीन के चाबियां लेने के लिए जा रहा है और गुलाम को सवारी पे बिठा के खुद उस सवारी की रस्सी पकड़ के चल रहा है, कैसा मंजर होगा सोचिए। अब जैसे ही गए ना, वो जो ईसाई पादरी था, अब वहाँ के जो लोग थे जिम्मेदार, बड़े बड़े तोहफे तहाइफ लेके आके, जैसे ही इनकी सवारी अंदर में फलस्तीन में दाखिल हुई, तोहफे तहाइफ लेके आते हुए गुलाम को दे रहे थे, उनके हाथ में रख रहे थे, ये चूंगे खलीफा बोल के, समझेंगे ना वही कोई भी ऐसी हालत में देख के। वो गुलाम बोल रहा था, नहीं नहीं मैं नहीं हूँ खलीफा, ये है, मैं नहीं हूँ ये है, बोलना पड़ा बार बार। हाथ आखिरी चंद बातें आप लोगों के सामने रख दूँ, वो ये है, अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं एक दिन ख्वाब देखा। क्या ख्वाब देखा? कि मेरे पास बहुत सारे ताकतवर घोड़े हैं, लेकिन सब के सब कमज़ोर हो गए, और मैं उन घोड़ों को चराने के लिए जंगल को गया, और हमारे साथ यानी मेरे साथ उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी है, लेकिन जैसे ही पहाड़ के पास पहुंचा, पहाड़ के ऊपर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दोनों है, और बुला रहे थे उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, आए उमर तुम भी इधर आओ बोल के बुला रहे थे। तो अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मुझे उसी वक्त समझ में आ गया कि उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का भी इंतकाल का वक्त करीब आ गया। फिर से एक मरतबा उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस उम्मत को गम में शामिल करने वाले हैं। इशारा मिल गया था सहाबा को कि उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत भी अभी करीब है। ठीक है, फिर इसी तरह अब कैसे शहादत हुई? एक जो मजूसी था, आग का पुजारी, अंगार की पूजा करने वाली को मजूसी बोलते, ठीक है, वो क्या करा, एक मरतबा उमर रज़ी अल्लाह तआला उनके पास आया कंप्लेंट करने के लिए, शिकायत लेके आया, क्या बोल के, देखो मेरा आका जो है मेरे से बहुत ज़्यादा टैक्स वसूल कर रहा। उमर रज़ी अल्लाह तआला बोले, असल तो क्या काम करता? बोले कि मैं चक्कियाँ बनाने का काम करता हूँ। बढ़ाई था या लोहार था वो? ठीक है, तो अच्छा, तो फिर तुम्हारी कमाई तो अच्छी है ना, तो टैक्स देने में क्या मुश्किल है, जाओ तुम्हारा तो टैक्स इतना बनता ही है, बोल के भेज दिए। वो क्या है, मजूसी था, इस्लाम का दुश्मन था। अब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये जवाब सुन के और ज़्यादा दुश्मनी बढ़ा लिया। अबू लूलू उसका नाम था, अबू लूलू, क्या करा, एक चाकू लिया, एक खंजर, और उसको कई दिन जहर में डुबो के रखा। आज भी जो एयर क्या है फोर्स होती ना, जो मिलिट्री होती ना, वहाँ पर ट्रेनिंग में भी कई लोगों को आप देखते होंगे, जो बड़े बड़े बंदूक होते ना, उसके आखिर में भी एक चाकू या छुरी तेज़ करके रखी हुई होती है। तो उनका एक तरीक़ा होता है, बहरहाल उसको जो जहर में डुबाते ना, अगर वो जहर में डुबा हुआ वो खंजर अगर किसी को लग जाए, उसका बचना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक तो ये चुभने की तकलीफ, और दूसरा वो जो जहर फौरन जो जिस्म में फैल जाता ना, फिर उसका ज़िंदा रहना नामुमकिन हो जाता है। तो वो कई दिनों से जहर चढ़ा चढ़ा के उस खंजर को छुपा के रखा था अबू लूलू। अब वो चहर शंबे की फजर की नमाज पढ़ाने के लिए उमर रज़ी अल्लाह तआला मिंबर पे ठहरे, इकामत हुई, जमात शुरू हो गई, क्योंकि उस वक़्त अंधेरे में ही, आज भी असल में फजर की नमाज, ये जो सूरज की रोशनी निकलने के बाद लाइट बंद करके नमाज पढ़ना, यह गलत बात है। हम लोग जो आमतौर पर पढ़ते ना, ऐसा नहीं है, सुन्नत तरीक़ा क्या है, अंधेरे में ही फजर का वक्त शुरू होते ही नमाज पढ़ना है। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और सहाबा भी क्या है, अंधेरे में, क्योंकि एक दूसरे को पहचान नहीं सकते थे, चादर वगैरह ओढ़ के, वो भी मुसलमानों के साथ जमात में शरीक हो गया, अंदर छुरी छुपा के रखा था। जैसे ही अल्लाहु अकबर बोले, उमर रज़ी अल्लाह तआला नमाज पढ़ाना शुरू करे, पीछे से आया और फौरन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को खंजर से भोंक दिया, वार करता है। अब ये देखे हुए सहाबा फौरन क्या है, उसको पकड़ने के लिए, नमाज की ही हालत में पकड़ने के लिए गए, अंधेरे में नहीं नज़र आ रहा था, उसने फिर ऐसा इधर उधर चाकू और तलवार घुमाते हुए वो भागने की कोशिश कर रहा था, उसमें 13 सहाबी जख्मी हुए, 7 सहाबा शहीद भी हो गए उसके वार की वजह से, 7 सहाबा भी शहीद हो गए, 13 जख्मी भी हो गए। लेकिन जो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पेट में उसने जो खंजर मारा, वहीं पर बेहोश होकर गिर गए, और दूसरे सहाबी आगे बढ़े, जमात के साथ नमाज पढ़ा दिए। अब बेहोश होकर गिरते ही उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हालत ऐसी थी कि पेट के पूरी अंतड़ियां कट चुकी थी, मुंह में अगर दूध डालते तो पेट के ज़रिए से बाहर निकल जा रहा था, मुंह में अगर पानी डालते तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पेट में से पानी बाहर निकल रहा था।
जैसे ही बेहोश हो गए, थोड़ी देर के बाद होश आई तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सबसे पहले सवाल करते हैं, ऐ सहाबा, मैं नमाज पढ़ा रहा था ना, क्या मैंने पूरी नमाज पढ़ाया? क्या मेरी नमाज मुकम्मल हुई? सहाबा के ईमान और सहाबा का तखवा, अल्लाह का डर कैसा था, आप थोड़ा महसूस करके देखिए हालत कैसी है। पेट में दर्द नहीं है, कमर का दर्द नहीं है, जैसे आज नमाजों के लिए हम बहाने बनाते ना, पेट में दर्द है, कमर का दर्द है, घुटनों का दर्द है, इसलिए सर में दर्द है, इसलिए नमाजें छोड़ दिए। हालत ऐसी है कि पेट के अंतड़ियां कट चुके, मुंह में पानी डाले, पेट में से निकल जा रहा, ऐसी हालत में होश में आने के बाद उमर रजी अल्लाह तआला ने पूछ रहे, ऐ सहाबा, क्या मेरी नमाज मुकम्मल हुई? सहाबा कहते हैं, क्या ए उमर, नहीं हुई, नमाज ही की हालत में ऐसा हमला हुआ, आप बेहोश होके गिर गए। कहते हैं सहाबा से, ए सहाबा, मुझे खड़ा करो, मैं खड़ा होकर नमाज पढ़ना चाहता हूँ, मुझे उठाओ, खड़ा करो, मैं नमाज पढ़ना चाहता हूँ, मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी बैठ के नमाज पढ़ते हुए नहीं देखा, इसलिए इसी हालत में मुझे खड़ा करो, मैं नमाज पढ़ना चाहता हूँ। उसी हालत में उमर रज़ी अल्लाह नमाज पढ़े मालूम है, और नमाज के बाद बोलते, जिसकी नमाज नहीं उसका इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं, जिसकी नमाज नहीं उसका इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जमात के साथ क्या है, ऐसी हालत में भी नमाज पढ़े, जिनको जन्नत का सर्टिफिकेट मिला, जन्नत का महल कहाँ है दिखा दिया, मालूम हो गया, बता दिया गया, उसके बावजूद भी ऐसी हालत में नमाज। और आज हम नमाजों को छोड़कर भी अपने आप को मुसलमान समझते हैं। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, नमाज नहीं जिसकी उसका इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं, कोई हिस्सा नहीं। तो नमाज को मामूली न समझिए। उसी हालत में एक आदमी को देखे उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जा रहा था, उसको इशारा करके बुलाओ, इधर आओ, इधर बुलाओ। और वो करीब आया तो बोले, देख तेरे पैरों के नीचे, तेरे टखनों के नीचे कपड़ा लिड़ रहा है ना, ये जहन्नम में ले जाने वाला है, उठा पैंचे, उठा ऊपर कर, फोल्ड कर, मुसलमान मर्द का कपड़ा टखनों से नीचे नहीं हो सकता। ऐसी हालत में भी दावत दीन का काम करे उमर रजी अल्लाह तआला, आंखों के सामने बुराई देखे, ऐसी हालत में भी नहीं छोड़े, बताए, देख ये गलत है, ये गुनाह। आंखों के सामने हम भी कितनी गुनाहों को देखते हैं, बुराइयों को देखते हैं, बोलते हैं हम भी किसी को। तो ये उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु है। फिर इसी तरह उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ क्या हुआ, अब इसी बीमारी की हालत में थे, कितने 3 दिन या 6 दिन तक इसी बीमारी की हालत में थे। तो अपने बेटे को बुलाते हैं, अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनके बेटे का नाम अब्दुल्ला था, बुलाते हैं, बुला के कहते हैं, बेटा जा अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास। कौन है जी आयशा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी। बोलते हैं कि जा बेटा, जाके अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास जाके इजाज़त लेना। किस चीज़ की इजाज़त? जाके बोलना कि मेरे अब्बू उमर ये मुझे पैगाम दे के भेजे, आयशा उनके इंतकाल के बाद उनकी ख्वाहिश है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़बर के बाजू में उनकी भी ख़बर बनाई जाए, ये हमारे अब्बू की ख्वाहिश है, इस तरह पूछना। बेटा जाके ये नहीं बोलना अमीरुल मोमिनीन भेजे, ये नहीं बोलना, हालांकि अमीरुल मोमिनीन अभी भी है, वही है खलीफा, लेकिन नहीं बोलना, सिर्फ ये बोलना कि उमर भेजे। जाके पूछते हैं आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से उनके बेटे कि हमारे अब्बा ये पैगाम भेजे, तो क्या बोलती हैं आयशा? असल में अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहाँ खबर बनी उसके बगल में किसकी? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने। तो आयशा रजी अल्लाह तआला ने कहती है कि असल में मेरी ख्वाहिश थी कि मेरे शोहर के बाजू में मेरे अब्बू, और फिर दूसरी तरफ मैं जब मर जाऊँ तो मुझे दफना दिया जाए, ये मेरी ख्वाहिश थी, लेकिन अगर उमर पूछते हैं तो ठीक है, मैं इजाज़त दे रही हूँ, उनको इजाज़त दे दो, जब उनका इंतकाल हो जाए उनके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाजू में खबर बना दी जाए। फिर घर को आके बोलने के बाद भी क्या कहते हैं बेटे से, बेटा ठीक है आप तो पूछ लिया, लेकिन जब मैं इंतकाल हो जाऊंगा, जब मेरी रूह कब्ज़ हो जाएगी, फिर से एक मरतबा मेरे जनाजे को वहाँ पर ले जाके फिर इजाज़त लेना अम्मी आयशा से, अगर वो इजाज़त दिए तो वहाँ दफन करना, वरना नहीं। उसके बाद एक मरतबा कहते हैं अपने बेटे से, बेटा सर तकिए के ऊपर रखा हुआ था, इसी हालत में कभी बेहोश होते कभी होश में आते, कहते हैं बेटा मेरा सर निकाल के, मेरे सर के नीचे जो कपड़ा है उसे हटा दो, मेरा सर मिट्टी पे रख दो, मिट्टी पे। क्यों?
कि जब मैं मर जाऊंगा, मेरा इंतकाल हो जाएगा, मिट्टी में लुत पुत होने वाला इस मेरे चेहरे को देखकर अल्लाह ताला रहम आ जाए अल्लाह ताला को, कहीं इस मिट्टी में लुत पुत हुए चेहरे को देखकर अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ कर दे, मुझे जन्नत में जगह दे दे, इसलिए मुझे कपड़ा हटा दो। बोले इंतकाल के वक़्त भी इतना डर, अल्लाह ताला को कम अज़ कम रहम आ जाए ऐसी हालत को देखकर। और कहते हैं उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि मुझे जिस कपड़े में मैं हूँ इसी में मुझे दफनाना, ठीक है, क्योंकि मामूली कपड़ों में ही मुझे दफना दो, क्योंकि अगर अल्लाह के नज़दीक मेरा कोई मुकाम और मर्तबा है, अल्लाह मुझे इससे अच्छा कपड़ा पहनाएगा, लेकिन अल्लाह के नज़दीक मेरा कोई मुकाम और मर्तबा नहीं है, तो फिर तुम्हारा पहनाया हुआ ये अच्छा कफन मुझे कुछ फ़ायदा देने वाला नहीं है। हम जो मरते वक्त जनाजे में डालते हैं ना, उमरा से लाए सो कपड़ा, हज से लाए सो कपड़ा, जमजम का पानी, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबा का अकीदा कैसा था, तुम पहनाए सो कफन कुछ भी फ़ायदा नहीं दे सकता, अल्लाह के नज़दीक अगर मेरे आमाल है तो वो बचाएंगे, कोई मुकाम मर्तबा है तो अल्लाह बचाएगा, कफन किसी को जन्नत में नहीं ले जा सकता। फिर इसी तरह इसी हालत में 3 दिन या 6 दिन के बाद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसी हालत में शहीद हो गए। जब इनकी शहादत की खबर मालूम हुई, अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इस्लाम लाना असल में ये इस्लाम की फतह थी, और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मौत पूरे लोगों को गमजदा कर दी, बल्कि इनकी मौत की खबर की वजह से हर एक को तकलीफ़ हुई होगी। और मैं ये समझता हूँ कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल का गम कांटेदार दरख्त ने भी महसूस किया होगा। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल का जो गम था, कांटेदार दरख्त को भी महसूस हुआ होगा। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, मैं जब ये खबर मालूम होने के बाद कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हो गए, रूह कब्ज़ हो गई, मैं लोगों के हालात मालूम करने के लिए निकला, तो मैं देख रहा था कि हर एक अपने घरों में लोगों को मैंने जब देखा तो इस तरह रो रहे थे जैसे उनका कोई जवान बेटा शहीद हो गया हो, इस तरह लोग रो रहे थे, गम में थे, परेशान थे। ये उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी के कुछ अहम वाक़ियात थे। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हो गया और शहीद हो गए उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो बहरहाल हम लोग आज उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी के कुछ अहम बातें सुन लिए, तो आने वाले इतवार को इंशाल्लाह मैं आप लोगों के सामने उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी के कुछ वाक़ियात सुनाऊंगा। ये हिस्ट्री एक एक करके आप लोग सुनिए, गौर से समझिए बातों को, और इस नीयत से आइए कि हम लोग सुनेंगे, याद करेंगे और अमल भी करेंगे और लोगों तक भी इस बात को पहुँचाएँगे इंशाल्लाह। तो उम्मीद करता हूँ बातें समझ में आ गई होंगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फ़रमा। अल्लाह हम सबको इस दुनिया में भी और आखिरत में भी कामयाबी नसीब फरमा। अल्लाह हम सबको सहाबा से सच्ची मोहब्बत करने वाला और सहाबा को आइडियल और नमूना बना के ज़िंदगी गुजारने वाला बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किसी का कोई सवाल हो तो कर सकते हैं। जी जल्दी से सवाल कीजिए, अगर किसी का कोई भी सवाल हो आप बिला झिझक सवाल कर सकते हैं, इंशाल्लाह हम आपको जवाब देने की कोशिश करें। जमात से जुड़ के रहना, अच्छा माशाल्लाह, अच्छा सवाल है आपका। देखिए, किसी भी जमात से जुड़ के रहना ज़रूरी है क्या, ये सवाल है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आप जमात से जुड़ के रहो, इसको दलील बनाकर लोग बोलते कि देखो भाई जमात से जुड़ के रहना। अब मुसलमानों की जमातें कितनी हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि 73 फ़िरक़ों में मुसलमान बढ़ जाएंगे, एक नहीं है, जमातों को अगर ढूंढेंगे 73 जमातें मिलेंगी आपको। अब कौन सी जमात से जुड़ के रहेंगे, अगर हर जमात वाले से पूछो कि हर जमात वाला बोलेगा हमारी जमात हक पर है, आओ हमारी जमात में जुड़ो, हर जमात वाला यही बोलेगा ना, फिर कौन सी जमात में जुड़ के रहेंगे। असल में जो हदीस है, हदीस का मफहूम है, आप मुसलमानों की जमात से जुड़ के रहो, यानी मुसलमानों को छोड़कर आप दूसरे लोगों से जुड़कर मत रहो, मुसलमान लफ्ज़े मुसलमान। हाँ, अगर सहाबा की तरह खिलाफत होती आज भी
तो सहाबा की जमात अलग है, मुनाफिकीन की अलग है, मुशरिकों की अलग है, काफिरों की अलग है। हम हमारा अगर कोई एक खलीफा होता, एक अमीर होता, तो हम सब उस एक अमीर के मातहत में रहते, जैसा कि उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी में सब मुसलमान उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ में बैत करे, वो एक अमीर के साथ मिलके है। अब कितने अमीर हैं हमारे, किसके साथ मिलके रहेंगे? तो ऐसा नहीं होता। जब इस्लामी खिलाफत होगी, ठीक है ना, जैसा कि पूरे मुसलमानों का एक अमीर होगा, तो उस अमीर के मातहत में हर मुसलमान को रहना पड़ता, ठीक है। तो अब किसी भी मुसलमान को एक जमात के साथ ही जुड़ के रहना, अब वो तबलीगी जमात हो, अहले हदीस हो, सुन्नी हो, कुछ भी हो, अब एक जमात के साथ मिल के रहना ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। आप किधर से मुसलमानों के साथ मिल के रहो, कौन से भी जमात के, कौन से भी अमीर के, कौन सी भी बात हो, लेकिन किधर से मुसलमानों के साथ रहो, मुसलमानों को छोड़ के काफिरों के साथ मत रहो। यह है इस हदीस का मतलब। तो मैं अगर बोलूँ कि नहीं भाई मैं किसी जमात से नहीं हूँ, जैसा कि मैं बोलता भी हूँ, मैं और ना मेरे सेंटर पे, ना मेरे वीडियोस पे, ना मेरी तकरीर पे कभी किसी जमात का नाम नहीं लेता मैं, ना मैं तबलीगी जमात का हूँ बोलता हूँ, ना मैं सुन्नी बोलता हूँ, मतलब सुन्नी का मतलब अहले सुन्नतुल जमात जो बोलते हैं वो गलत है, हालांकि सुन्नी का मतलब कुरान और सुन्नत को मानने वाले हम सब सुन्नी हैं असल में, ठीक है। तो बहरहाल ना मैं अपने आप को अहले हदीस बोलता हूँ, ना मैं अपने आप को कुछ बोलता हूँ, मैं हूँ मुसलमान और मुसलमानों के साथ मिल के हूँ। अगर कोई बोलता है नहीं भी हम जुड़ के हैं जमात से, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, अच्छी बात है, आप रहो किसी भी जमात के साथ मिलकर रहो, रहे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं रहे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। प्रॉब्लम क्या है, अगर तुम करने वाला अमल कुरान और सुन्नत से हट के जमात के बड़े बोले जैसा सुने तो प्रॉब्लम है। नहीं भाई हमारी जमात में आई सच सिखाए, हमारी जमात के बड़े आई सच बोले, हमारे खानदान वाले आई सच करते, तो फिर प्रॉब्लम है। कुरान को छोड़ के किसी भी जमात की बात माने तो प्रॉब्लम, हदीस को छोड़ के नबी की बात को छोड़ के किसी भी जमात के बड़े की बात को माने तो प्रॉब्लम। तो हक पर तुम कब तक रहेंगे, जब तक सबसे पहले आप कुरान की बात मानेंगे यानी अल्लाह की बात, फिर अल्लाह के रसूल की बात मानेंगे, उसके बाद किसी भी जमात के साथ जुड़ के आप काम कर रहे, मिल रहे तो भी ठीक है, किसी भी जमात का नाम नहीं लेते हुए नहीं भाई हम कुरान और सुन्नत को मानने वाले, हम मुसलमान हैं बस, कोई प्रॉब्लम नहीं। आज जमातों का नाम लेके फायदे से ज्यादा नुकसान हो गया है हमारा, हमारा नुकसान हुआ, इसलिए नाम लेना जरूरी नहीं है। क्या जरूरी है, आज नाम लेने की वजह से क्या हो गया, एक मुसलमान दूसरी जमात वाले मुसलमान के साथ नहीं मिलता, उसके इज्तिमा में इन्हें नहीं जाता, इसके इज्तिमा में उन्हें नहीं जाता, उसकी मस्जिद में इन्हें नहीं जाता, इसकी मस्जिद में उन्हें नहीं जाता, इसकी शादी में उन्हें नहीं जाता, उसकी शादी में इन्हें नहीं जाता। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का दुश्मन, ऐसा दुश्मन कि अगर वो किसी जगह आए अगर इत्तेफाक से तो वो हमारी जमात का नहीं है बोल के उस मस्जिद को धोया जा रहा आज जमातों के इख्तिलाफ की वजह से। एक जमात वाला दूसरी जमात की मस्जिद में चले गया तो उसको मारा जा रहा, लड़ाइयाँ हो रही, झगड़े हो रहे आपस में, एक दूसरे का मुसलमान खून का प्यासा बन गया जमातों के नाम लेने की वजह से। अच्छा हमारा असल दुश्मन कौन है, काफिर, ईसाई, आरएसएस, ये लोग क्या कर रहे, किसी को मारने से पहले पूछ रहे क्या भाई तुम तबलीगी जमात के क्या, तुम अहले हदीस क्या, पूछ के मार रहा किसी को नहीं पूछता, वो सिर्फ लफ्ज़े मुसलमान से दुश्मनी करता, उसको कत्ल करता, उसका काम हम आसान कर दिए। अरे तुम क्या जी हमको मारने का, हम ही आपस में मार लेके मर जाते हैं, हम खुद आपस में एक दूसरे से दुश्मनियाँ कर लेते, अल्लाह के लिए गौर करना। तो बहरहाल ये दुश्मनियाँ हमको करना नहीं है, बात कुरान और सुन्नत की, कुरान और हदीस की बात आए, किसी भी जमात का कितना भी बड़ा आलिम हो अगर उसकी बात कुरान के खिलाफ जा रही तो उसकी बात को छोड़ दो, मेरी हो या किसी भी आलिम की, कुरान के खिलाफ उन्हें बोल रहा, हदीस के खिलाफ उन्हें बोल रहा, उसकी ज़रूरत नहीं है भाई हमको, हमको अल्लाह की बात होना, अल्लाह के रसूल की बात होना, इसलिए हम यहाँ पर अल्लाह और उसके रसूल की बात ही करते, किसी जमात, किसी बड़े बुजुर्ग, किस्से, कहानियाँ, झूठी बातें, ख्वाबाँ, ये सब बयान नहीं करते, समझ रहे। तो इंशाल्लाह आप बात को समझिए, बहरहाल जमातों का नाम लेके दुश्मनी कर लेना हमको नहीं है। अगर कोई रख ले रहा नाम तो ठीक है रख लीजिए, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। नहीं रख ले रहा, नहीं बोलता अपने आप को जमात, ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मरने के बाद खबर में कोई पूछने वाला है फरिश्ता तुम कौन से जमात से आए बोल के, मरने के बाद तीन सवाल होते ना, तेरा रब कौन, तेरा नबी क्या है कौन है, और तेरा दीन क्या है, तेरी जमात कौन सी है बोल के कोई पूछते,
कुछ भी नहीं, तो ज़रूरत ही नहीं है फिर। क़यामत के दिन भी 5 सवाल होने वाले, इससे पहले मैं बयान करा, उसमें भी है क्या तुम्हारी जमात कौन सी बोल के? नहीं है भाई, हमको जमात के बारे में सवाल नहीं होता, हमको कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल करके आया या नहीं आया ये सवाल होता। बहरहाल ये जमातों के ताल्लुक से समझ में आ गई होंगी बात। और कुछ है? बिदात। अच्छा देखिए हम हाँ जी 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 ठीक है। देखिए कौन सी भी किताब हो, चाहे वो फ़ज़ाइल आमाल हो, बहेश्ती ज़ेवर हो, या और भी ऐसी बहुत सारी किताबें हैं मार्केट में, आपको बहुत सारी किताबें मिल जाती हैं। हम बोलते हैं कि किसी भी किताब को पढ़ने से पहले उस किताब में जो चीज़ है वो सही है या गलत है ये देख लीजिए। हमको किसी जमात से कोई दुश्मनी नहीं, किसी किताब से कोई दुश्मनी नहीं, लेकिन है क्या उस किताब में वो देखिए ना। अगर आप फ़ज़ाइल आमाल उठा के देखेंगे, चाहे बहेश्ती ज़ेवर उठा के देखेंगे, आपको नहीं मालूम उसमें है क्या। उसमें हाँ भाई सही बुखारी की भी कुछ हदीसें हैं, सही मुस्लिम की भी कुछ हदीसें हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो गलत वाक़ियात भी हैं, उसके साथ साथ जो शिर्क है उसके अंदर, वो आपको मालूम है? नहीं मालूम। आपको छोटी मिसाल दे देता हूँ मैं, सोचो थोड़ी देर के लिए। एक औरत मर गई, एक वाक़िया बयान कर रहा हूँ किताब का मैं। एक औरत मर गई, हज को गई थी, उसका बेटा उसके साथ में था। तो क्या हो गया कि उसका बेटा दुआ करता अल्लाह मेरी मदद कर, और उसकी माँ का पेट फूल गया, उसका चेहरा काला हो गया। अब वो बोलता कि आसमान से एक अबर आया और उस अबर के अंदर से एक आदमी निकला, वो आदमी मेरी माँ के पेट के ऊपर हाथ फेरा, सुनो, मेरी माँ के पेट के ऊपर हाथ फेरा, मेरी माँ के चेहरे के ऊपर हाथ फेरा, एकदम मेरी माँ ठीक हो गई। अब वो आदमी वापस जाने लगा, तो मैं पूछा आप कौन हैं, मेरी और मेरे माँ की तकलीफ़ को दूर करके जा रहे, हमारी मदद करके जा रहे, आप कौन हैं? तो वो आदमी बोला मुझे नहीं पहचाना, मैं तो तेरा नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। यह है फ़ज़ाइल आमाल में, अभी बताता हूँ, अगर आप देखना चाह रहे तो मेरे पास मौजूद है। ये एक सैम्पल बता रहा हूँ मैं, सैम्पल, ऐसे आपको कई वाक़ियात बता सकता हूँ मैं। अब मुझे बताइए मदद करने वाला कौन, यहाँ मदद करने के लिए कौन आए? नबी आए, नऊज़ बिल्लाह, हो सकता है इसे? अच्छा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया, अबू बकर का ईमान था ना, खुतबा दिए ना, दलील देके, अल्लाह के रसूल का इंतकाल हुआ, अब यहाँ क्या बता रहे? नहीं, अल्लाह के रसूल जिंदा है, दूसरी खराबी। तीसरा, अल्लाह के रसूल, एक तो अल्लाह के रसूल मदद करने के लिए आ रहे, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है? जिंदा है। और तीसरी इतनी खतरनाक बात, इतनी खतरनाक बात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा, जिंदगी का वाकया है, अच्छा जो भी इस्लाम कबूल करता था मर्द होता तो अल्लाह के रसूल हाथ में हाथ लेते कलमा पढ़ाते, औरतों को हाथ में हाथ लेते थे। एक मर्तबा सिर्फ पर्दे के अंदर औरतें थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हाथ बढ़ाई एक औरत, मैं भी हाथ बढ़ा के आपके हाथ मिला के जो है ना कलमा पढ़ना चाहती हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आए आयशा उस औरत से कहो मैं किसी औरत का हाथ भी छूना पसंद नहीं करता, उसको कहिए कि अपना हाथ अंदर ले। वो नबी अपनी ज़िंदगी में किसी गैर औरत को टच तक ना किया हो, छुआ तक ना हो, उस नबी के ताल्लुक से ये बयान कि वो नबी आके औरत की पेट पे हाथ फेर के जाते, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह, इससे बदतरीन शिर्क क्या हो सकता। हमको मालूम ही नहीं है, नहीं जी उसमें थोड़े अच्छे भी बातें हैं ना, आप फर्क करते फिर, ये शिर्क को मालूम है आपको, कई मरतबा पढ़े होंगे ना, ये गलत है आपको मालूम हुआ। अच्छा मार्केट जाएंगे आप, चावल खरीदने के लिए जाएंगे, उसमें आधे कंकर और आधे अच्छे चावल है, उन्हें बोलेंगे नहीं जी इसमें अच्छे चावल भी है ना, लेके जाओ ना, लेके जाते, बोलो मेरे को, बोलो जी। टमाटे बेचने वाला आता ना, एक किलो में आधे सड़े हुए डाल देता, आधे अच्छे डाल देता, आधे अच्छे है ना ले लो बोलता, लेते क्यों नहीं लेते फिर? दुनिया की चीजों में अच्छी होना
कपड़ा खरीदने जाते, जरा भी डैमेज है, घर को आने के बाद वापस जाके लड़ते कि नहीं लड़ते, उसको वापस ले ले बोल के, थोड़ा सा डैमेज हुआ कपड़ा हमको पसंद नहीं, थोड़ा सा खराब हुआ टमाटर हमको पसंद नहीं, दीन के नाम पर इतना डैमेज करके इतने खतरनाक बातें उसके अंदर भर दिए, आप उसे कैसे कबूल करते हैं मुझे बोलिए। मतलब दीन सस्ता हो गया, दीन के बारे में कोई फिक्र नहीं। अच्छा, इन किताबों के मुकाबले में तुम्हारे को सबसे बेहतरीन किताब है जिसमें गलती नहीं, धोखा नहीं, झूठ नहीं, सबके सब कहाँ है? कुरान में है। कुरान पढ़ो ना, फिर कुरान का तर्जुमा पढ़ो ना। हम वही बोलते हैं, कुरान पढ़ो, कुरान का तर्जुमा पढ़ो, कुरान पूरी जिंदगी तुम बयान करो इज्तिमात में, जिंदगी भर कुरान का तर्जुमा बयान करते जाओ, तुम्हारा ईमान ताज़ा होता रहेगा, ताज़ा होता रहेगा। कितने वाकियात अल्लाह कुरान में भेज दिया, तुम कुरान छोड़ दे के कुरान की जगह दूसरी किताबें पढ़ते, वो भी उसके अंदर इतनी गलत बातें हैं फिर। तो इसलिए मेरे भाइयों और मेरी माँ बहनों, जो भी है मेरी बात सुन रहे, हमारी रिक्वेस्ट यही है, हम लोगों को बताते सिर्फ भाई कुरान कुरान कुरान, उसके बाद हदीस हदीस हदीस, एक अल्लाह की किताब, दूसरी नबी की बात। अल्लाह की बात, नबी की बात हमारे लिए काफ़ी है, किसी दूसरे की लिखी हुई कोई बात की हमारे को ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पर वही सिखाते हैं इंशाल्लाह। तो बहरहाल बात समझ में आ गए होंगे, ठीक है ना जी? और कोई सवाल है? अच्छा, वो पहले उठो आप, वो पाम्फलेट्स ले लो, और जितने लोग पाम्फलेट्स नहीं लिए हमारे, आप जाते जाते लेकर जाओ। अगर आप आसपास आजू बाजू में किसी को दे सकते, फेंकते नहीं, अगर दे सकते तो आप ज़्यादा रखिए। उस पाम्फलेट में क्या है, हमारे फाउंडेशन के बारे में है, इंट्रोडक्शन है, मोबाइल नंबर वगैरह है, आप लोग क्या है इसके ज़रिए से लोगों को पैगाम दे सकते हैं, पहली चीज़। अभी अभी मत दो। आखिरी बात है कि ये भी सुन लो कि अल्हम्दुलिल्लाह आज आप लोग जो भी आए, किसी के कहने पर आए, किसी के मैसेजेस की वजह से आए, दिल से बड़ी खुशी हुई मुझे। कोरोना के बाद फिर इतने लोग अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर जमा हुए। मैं आप लोगों के ताल्लुक से दिल की गहराइयों से दुआ करता हूँ कि अल्लाह आप सब लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें अल्लाह ताला नाजिल करें, आपकी तकलीफ़ें मुश्किलें परेशानियों को अल्लाह ताला दूर रखे, और आप लोगों को और आपके साथ मुझे भी, अल्लाह हम सबको ज़िंदगी भर तेरा दीन का इल्म सीखने और दूसरों को सिखाने की हम सबको तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। बहरहाल आप भी आइए, आप यहाँ पर हर संडे आएंगे तो संडे के दिन मर्दों के लिए भी इंतज़ाम है, औरतों के लिए भी है। अगर संडे नहीं तो जुमेरात को भी इज्तिमा होगा, हर जुमेरात को इज्तिमा होगा, हर इतवार को यहाँ इज्तिमा होगा। जुमेरात के दिन सिर्फ लेडीज़ के लिए इंतज़ाम रहेगा, आप जुमेरात के दिन भी लेक्चर सुन सकते हैं, ठीक है? तो इंशाल्लाह।